Good morning, viewers, and very warm welcome to the 27th episode of Meet the Media Veteran series. Today in the episode, we have someone who is not only a scientist, but also a writer, journalist, science communicator, and an author. He is someone who has over 200 science research articles and papers to his credit. Before I present his detailed introduction, may I first welcome the Director of Vigyan Parasar Department of Science and Technology, Government of India, Dr. Nakul Parasar, to the show. Thank you so much for joining us today, sir. Very warm welcome to the show. To moderate today's session, we have with us an eminent science communicator and award-winning writer, producer, and scientist with us. So let me welcome the scientist and science communicator of Vigyan Parasar, Government of India, Mr. Nimish Kapoor, to the show. Very warm welcome to the show, Nimishji. So it's an absolute honor having both of you on the show today. I'm sure, you know, your discussion is going to benefit the viewers about this, you know, scenario of science communication in India and the kind of opportunities we have in this domain in India. So before we formally begin the show, let me present a detailed introduction of both the distinguished guests to the audience. With a doctorate in applied physics and master's in computer science and physics, Dr. Nakul Parasar has successfully set up 3 startups and taking them to plausible profitability. Dr. Parasar has worked in media, academia, information science, KPO, legal information sectors. He has run diverse domain service setups with lowest possible cost infrastructure to produce highly plausible earnings. He has been a university level researcher and teacher, business development leader, operation risk manager, SME for content development for various domains like legal, STM, and general content. Dr. Parasar has hands-on experience of working world over, such as in North America, Europe, Middle East, Africa, and Asia Pacific. Dr. Parasar has been working journalist, a prolific science writer, and a communicator. Having authored more than 8 popular science books, Dr. Parasar has published more than 200 popular science research articles. With radio and TV too, he has been actively involved in the production of popular science programs, India's own science and technology OTT channel, India Science, was launched under his leadership. It's such an honor having you on the show today, Dr. Nakul Parasar. Thank you. We also have with us today Mr. Nimish Kapoor. He's a gold medalist from Lucknow Christian College and is a writer and producer, science communicator, and editor of several magazines on science and health. He is currently working as scientist and science communicator in Vigyan Parasar for almost 16 years and is heading India Science Wire and Vigyan Samachar, Indian Science News, and Feature Service and Publication Division. He is also the editor of Dream 2047, a bilingual monthly magazine on popular science and health issues published from Vigyan Parasar. He coordinates highly popular science film festivals and capacity building programs on science communication. Earlier to Vigyan Parasar, he was associated as a television programmer with Inadu Television at Ramoji Film City, Hyderabad, and Zee Network, and as a freelance writer anchor for Doordarshan, All India Radio, and Discovery Channel as well. He has produced and directed over 1,000 hours non-fiction television software and presented, moderated more than 200 programs on science, health, and environmental issues for All India Radio. He has also anchored live shows and written scripts for science and health documentaries for Doordarshan. He has also scripted agriculture-based documentaries for Discovery Channel, has more than 300 popular science-related articles and scripts to its credit. So it's absolute honor having both of you on the show today. I'm sure, you know, this is going to be a wonderful session today, which will add new dimensions to our knowledge of the science communication in India. So without further ado, may I now request Mr. Nimish Kapoor to kindly start the discussion. Thank you so much for joining us. Thank you, Mr. Rizwan, and welcome, sir, Dr. Nakul Parasar. And ये आज हम बात करेंगे अंग्रेजी हिंदी और उर्दू यानी उसमें हिंदुस्तानी भी होगी और अंग्रेजी भी होगी और साइंटिफिक टेंपर की बात हम अपने ऑडियंस जो हमें सुन रहे हैं उन तक पहुंचाएंगे। डॉक्टर पराशर, एक लंबा इतिहास रहा है साइंटिफिक टेंपर का देश में। पिछले 31 बरस से विज्ञान प्रसार लोगों में एक वैज्ञानिक सोच डेवलप करने का प्रयास कर रहा है। बहुत सारे प्रोग्राम्स हैं, फिल्म फेस्टिवल है, ओटीटी चैनल है इंडिया साइंस के नाम से, जैसा रिजवान साहब ने अभी बताया। उसके अलावा ड्रीम मैगजीन है, पब्लिकेशंस हैं, ऑडियो विजुअल सॉफ्टवेयर हैं, कैपेसिटी बिल्डिंग प्रोग्राम्स हैं और बहुत कुछ है जो हम विज्ञान प्रसार करता आ रहा है। और उससे पहले अगर हम इंडिया, अगर हम भारत की बात करें, हिंदुस्तान की बात करें, तो एक लंबा इतिहास रहा है और विज्ञान प्रसार ने जो एक 100 वर्षों में पिछले
जो साइंस कम्युनिकेशन हुआ है देश में उसके दो वॉल्यूम निकाले हैं विज्ञान परिषद प्रयाग के सौजन्य से। तो हम अगर बात करें जो हमारे ट्रेडिशंस में रहे हैं, जो हमारी परंपराओं में और 100 साल से अधिक समय से देश में विज्ञान संचार के काम होते आ रहे हैं, उसके बारे में हम आपसे सबसे पहले जानना चाहेंगे कि किस तरह से जो एक साइंस कम्युनिकेशन का ट्रेडिशन रहा है वो देश में कैसे साइंटिफिक टेंपर को इनकल्केट कर रहा है। बहुत बहुत शुक्रिया और थैंक्स वेरी मच टू रिजवान भाई फॉर हैविंग बोथ ऑफ अस हियर ऑन दिस शो। निमेश जी, जैसा आपने कहा और बहुत अरसे से, एक लंबे अरसे से हम साइंस कम्युनिकेशन की बात कर रहे हैं, साइंस पॉपुलराइजेशन की बात कर रहे हैं और साइंस को किस तरह से एक आम आदमी तक पहुंचाया जा सके, क्योंकि साइंस और टेक्नोलॉजी यूज़ तो हर एक आदमी करता है पर उनकी नेटिग्रिटी से, उनको समझने से थोड़ा घबराता है। एक जनरल थॉट प्रोसेस है, एक आम आदमी में, एक शहरी में एक थॉट प्रोसेस है कि साइंस और टेक्नोलॉजी एक बहुत मुश्किल, बहुत पेचीदा सब्जेक्ट है, इसको समझना बहुत ड्राई एंड ड्रैब है और अगर आप उसको समझाने की कोशिश भी करते हैं तो कहीं ना कहीं जब आप उसके अंदर केमिस्ट्री के फॉर्मूले लेके आ जाते हैं या कोई आप उसके अंदर इंजीनियरिंग ड्राइंग जैसी चीज़ समझाने लगते हैं तो वो मुश्किल हो जाता है और आम आदमी उससे भागता है। कहने का मतलब ये कि साइंस को बड़ा एक ड्राई और ड्रैब सब्जेक्ट माना जाता है, परंतु ऐसा है नहीं। इट्स अ वेरी इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट, इट्स समथिंग विच इज़ वेरी इंटरेस्टिंग, इट्स शेयरली बेस्ड ऑन लॉजिक, रैशनल, एंड व्हेन यू प्रूव दिस रैशनल एंड लॉजिक इन अ मोस्ट कम्युनिकेबल मैनर, समथिंग विच इज यू दैट यू कैन टॉक टू एनी लेमैन, एक आम आदमी को जब आप उसकी भाषा में, उसकी जुबान में उसको समझाने की पुरजोर कोशिश करते हैं तो साइंस के कम्युनिकेशन के फरोग की बात, उसको स्प्रेड करने की बात बहुत आसानी से की जा सकती है। और हम खुशकिस्मत हैं कि हमारे देश में बहुत सारी ऐसी तमाम जुबानें हैं जो अपने आप में बहुत सक्षम हैं, बहुत उनमें वो पोटेंशियल है कि वह आम आदमी को समझा सकें। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ, आपने कहा हिंदी, इंग्लिश, हिंदुस्तानी की बात करी तो हमारी जो हिंदुस्तानी है जिसके अंदर उर्दू है, जिसके अंदर हमारे बहुत सारे फारसी के लफ्ज हैं, हिंदी है, संस्कृत है, सब कुछ मिलके जो भाषा हमारी तैयार हुई वो उसमें ऐसी एक ताकत है कि साइंस के जो तथ्य हैं, जो फैक्ट्स हैं, उनको आप बहुत इंटरेस्टिंग तरीके से सिखा सकते हैं। उर्दू के अंदर हम सब जानते हैं कि पोइट्री में शेर व शायरी का बहुत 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 बड़ा स्थान रहा है। उसके अंदर अगर हम देखें, अगर हम साइंस की पोइट्री करें तो वो कुछ वर्ड्स के अंदर उसको बहुत अच्छे से समझा सकता है। तो गुज़िश्ता 30 सालों से विज्ञान प्रसार तो इस काम में लगा हुआ है और इससे पहले DST का एक कमीशन है, नेशनल काउंसिल फॉर साइंस एंड टेक्नोलॉजी कम्युनिकेशन, तो वो बकायदा इस काम में पूरी तरह से लगा हुआ है और उसकी जानिब से 1989 के अंदर विज्ञान प्रसार का आगाज हुआ, उसकी शुरुआत हुई और वहाँ से साइंस का जो टेम्परामेंट है, साइंस का जो कम्युनिकेशन है, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के सेक्टर 50AH के अंदर बाकायदा एक लाइन है जो इस बात को, उस पर तवज्जो देती है कि यह हमारी जिम्मेदारी बनती है कि एक आम शहरी के अंदर साइंस के टेम्पर को जगाया जा सके। बात करें अगर आप माजी की, हिस्ट्री की, खासकर साइंस कम्युनिकेशन की, तो काउंसिल फॉर साइंस एंड इंडस्ट्रियल रिसर्च CSIR का एक एप्लीकेशन इंफॉर्मेशन डायरेक्टरेट है जो कई सालों से आज़ादी के बाद जब वो सेटअप हुआ CSIR सेटअप हुआ तो उसके अंदर जितना भी कंटेंट था उसको आम आदमी तक पहुंचाने के लिए बहुत सारी कोशिशें की गई। खुशकिस्मती ये है कि मैं उस हेरिडिटरी, उस जनरेशन से, उस फैमिली से बिलोंग करता हूँ जिसका साइंस कम्युनिकेशन का जो रिश्ता है वो पीढ़ी दर पीढ़ी चला आ रहा है। तो मेरे वालिद साहब, मेरे फादर साहब मरहूम डॉक्टर रामकृष्ण पाराशर, वो साइंस रिपोर्टर और विज्ञान प्रगति जो दो मैगजीन्स हैं उनका 1954 में वो उसके एडिटर होते थे और गुलजार साहब जो साइंस की दुनिया निकालते थे उनके बहुत अजीज थे। डॉक्टर ओम प्रकाश शर्मा जो काफ़ी वक्त तक साइंस रिपोर्टर और विज्ञान प्रगति के एडिटर रहे, उनके साथ उन्होंने काम किया और जान के बड़ी खुशी होगी कि एक वक्त था जब विज्ञान प्रगति हिंदी की ऐसी साइंस पॉपुलर मैगजीन थी
जिसका प्रिंट रन 1 लाख से ऊपर होता था। तो कहने का मतलब ये कि साइंस के कम्युनिकेशन के अंदर बहुत लोगों का बहुत सहयोग, बहुत कुछ रहा है, और खासकर हमारे देश में आपने विज्ञान परिषद का जिक्र किया, तो विज्ञान परिषद के जानिब से करीब 100 से ज़्यादा पुराने सालों से विज्ञान की एक पत्रिका निकलती है, मासिक पत्रिका निकलती है, जिसका नाम विज्ञान है, जो बहुत पॉपुलर रही और पॉपुलर है और अभी भी चल रही है। और वक्त के साथ जो बदलाव तकनीकी उसके अंदर आनी चाहिए, उसके लिए हम सब पूरी तरह से कोशिश में है। साइंस कम्युनिकेशन, साइंस पॉपुलराइजेशन तो करना आसान है, पर जिस तरह से लैब टू लैंड का ICR का प्रोग्राम है, उसी तरह से जब तक आप आम आदमी तक खुद जुड़ के उसको नहीं पहुंचाते हैं, उसके अंदर नहीं समझाते हैं, चाहे आप भले ही ड्रामा, स्किट और अलग अलग जो जॉनरे हैं उनको लेके अगर आप साइंस कम्युनिकेशन नहीं करते, तब तक वो एक महज एक लिप सिंपथी बन के रह जाता है। क्योंकि ये एक ऐसी चीज है जो एक आम शहरी तक पहुंचनी चाहिए, उसके लिए ये सब काम किए। और विज्ञान प्रसार गुज़िश्ता 30-31 सालों से 1987 में, जैसे मैंने कहा, तब से वो काम कर रहा है और तमाम चीज़ें उसके अंदर, मुझे आए हुए तो 1.5 साल हुआ है इस ऑर्गेनाइजेशन में, आप उससे पहले से, और आपने बहुत सारी चीज़ें देखी हैं और उसको इवॉल्व होते हुए देखा, और इस दरमियान हम सब ने मिलकर जो और बहुत सारी चीज़ें इसके अंदर की हैं उसको, उसका यहाँ जिक्र करना बहुत ज़रूरी है। बहरहाल मैंने, मुझे लगता है मैंने कुछ ज़्यादा वक्त ले लिया आपके सवाल। बहुत अच्छा, आपने बहुत तफसील से, बहुत अच्छे शब्दों में और बहुत सरल शब्दों में उन चीज़ों को बताया जो एक लंबा इतिहास, आपने गुलजार साहब का नाम लिया जिनका अभी इंतकाल हुआ है, बहुत लंबे समय तक उन्होंने जो है वो साइंटिफिक टेंपर और साइंस कम्युनिकेशन की बात उर्दू में की, और एक किसी शायर ने भी कहा है कि अपना कहा आप समझे तो क्या समझे, मजा कहने का तब है जब एक कहे दूसरा समझे। तो जो लैब टू लैंड, जी लैब टू लैंड की जो बात की आपने कि वो कैसे जो साइंटिस्ट है वो रिसर्च कम्युनिकेशन जब करता है तो वो रिसर्च पेपर में अपना कहा वो आप ही समझता है, और जब एक साइंटिस्ट की बात को हम कम्युनिकेट करते हैं, डिसमिनेट करते हैं, उसको एक्सटेंशन में लाते हैं, उसको पॉपुलराइज करते हैं, तब वो एक आम आदमी तक पहुंचती है, और जिसमें मीडिया एक अहम रोल निभाता है। तो यहाँ पर जो कल्चर है साइंस का, लैब का, वो एक अलग कल्चर है, मीडिया का एक अलग कल्चर है, न्यूज रूम का एक अलग कल्चर है, और हमारे जो आम जनता है, जो हमारा दर्शक है, ऑडियंस है, उसका एक अलग कल्चर है। तो मीडिया के जरिए साइंस की बात आम आदमी तक पहुंचे, इसके लिए विज्ञान प्रसार बहुत सारे काम करता है, और इसमें एक और जो अभी एक इंडिया साइंस के नाम से OTT चैनल लॉन्च हुआ है, और उसके साथ विज्ञान समाचार का जो सर्विस है वो शुरू हुई है, देश की पहली ये न्यूज एजेंसी है साइंस टेक्नोलॉजी की, उसके बारे में हम आपसे जानना चाहेंगे कि कैसे विज्ञान प्रसार आम भाषा में आम लोगों को, आम लोगों तक साइंस का मैसेज पहुंचा रहा है। बहुत बढ़िया। देखिए ऐसा है कि आज के इस दौर में 4 हमारे मीडिया के चैनल्स हैं, 4 स्ट्रीम्स हैं, प्रिंट, इलेक्ट्रॉनिक, सोशल और डिजिटल। प्रिंट मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, सोशल मीडिया और डिजिटल मीडिया, इन चारों मीडिया के अंदर जब तक आपकी पूरी पैठ नहीं है, तब तक आप जो बात, जिस बात को आप पूरी तरह से होलिस्टिक तरीके से एक आम आदमी तक पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं, वो आधी अधूरी होकर रह जाती है। या तो आप प्रिंट में बहुत ज़्यादा तवज्जो देते हैं, या फिर आप इलेक्ट्रॉनिक में देते हैं, या फिर आपको लगता है कि सोशल मीडिया एक बहुत आसान और एक फ्री सा मीडिया लगता है, उसके अंदर चलिए उसमें काम करते हैं, या फिर आप लगातार ब्लॉग्स लिखते हैं और तमाम एक तरह से पैसे तरीके से बस आप लिखते चले जाते हैं और वेब पे छपता चला जाता है, तो वो डिजिटल है। इन सब के दरमियान अगर हमें कुछ ऐसा करना है जो पुरजोर तरीके से एक आम आदमी तक पहुंच सके, उसके लिए ज़रूरी है कि चारों मीडियाओं पे बराबर तवज्जो रहे। मुझे खुशी इस बात की है, और ख़ासकर मुझे कहते हुए फ़ख्र भी होता है, ये नहीं कि आप सामने बैठे हैं इसलिए, कि जिस तरह से आपने जिस शिद्दत के साथ हमारे जो इंडिया साइंस का जो मूवमेंट है, उससे पहले हमारे विज्ञान प्रसार के अंदर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, खासकर फिल्मों को लेके और टेलीविजन को लेके जो काम किया, जिसमें आपने बहुत अच्छा, बड़ा अहम रोल अदा किया, आई मीन आई वुड से यू हैव टर्न द टेबल्स विद रिगार्ड्स टू व्हाट वी हैव डन विद फिल्म्स। आर हिस्ट्री, आर रिलेशनशिप विद फिल्म्स इज क्वाइट ओल्ड नाउ, इट्स मोर देन 10 years ओल्ड नाउ, ऑफ विच आई गेस यू हैव हैंडल्ड मोर देन 5 and 6 major science film festivals of India.
initially, I guess they were only meant for India, but ever since you've taken over, they have taken up international, उसका international स्वरूप सामने तैयार होके आया है. तो जब फिल्मों में हमने फिल्म फेस्टिवल शुरू किया और फिल्म फेस्टिवल जिस तरह से वो लोकप्रिय होता गया, it gained its due popularity not within the national boundaries but across the national boundaries, where we were able to not only bring films from overseas just for the sake of screening them, but also we received participation from overseas filmmakers, producers, and I would congratulate you and I would pat you at your back for this great initiative that you have taken, based on which the government, the ministry and other officials felt that there is a need to have a dedicated science channel for the masses. This was a project called India Science Channel. Project Science Channel was the name of the project that was floated about a couple of years before I joined in 2018, December 2018 when I joined. Much before that, this idea was propagated only on the basis, and that is what I have been told, that ever since Vigyan Prasar has been successfully handling this. This was first given to other departments to run it, but when they expressed their inability to do it, Vigyan Prasar came forward and took up this challenge. This project initially was meant for 2 years, but now has been, I'm glad to say that we are now extending it for the third year as well, and we might go in for a larger duration of time. In this whole period of time, we first went to Doordarshan, got a slot of 5 to 6 p.m. on DD Science, but due to the COVID pandemic, DD decided to telecast other popular programs and took our programs out of that slot. Mahabharat and others were some programs that got DD the due monetization that they were looking at. So what we have done is, ever since this slot got changed, we at Vigyan Prasar felt the need to serve the country 24/7, and that is how we focused all our energies into the OTT channel, India's first OTT channel, the over-the-top channel called IndiaScience.in, available 24/7. Our viewers, people are welcome to log in and watch the content and provide us the feedback. And in this course of time, while we were doing so, it was important to have a continuous flow of news that should permeate in all possible four medium, which is print, electronic, social, digital. It was important to establish a syndicate news feature called Vigyan Samachar. Vigyan Samachar in Hindi, and in English, what we have perceived is called the Science and Technology News of India. Something on the lines of Reuters, something on the lines of PTI, UNI, ANI. This is what we plan to set this up. And I'm glad to share with you that this is something that I also discussed offline with you earlier as well. And all over here on this platform, it will be a pleasure to share that that you, Nimish, would be a part of it, and would we expect that under your leadership, we shall try to make it big. So when we say why, what was the need of science news agency of the country? It evolved because necessity is the mother of invention. We all know that. जब हमने देखा कि हमारे जितने भी तमाम अखबारात हैं, उनके अंदर जो साइंस का जो जिस तरह से उनको शामिल किया जाता है, वो धीरे धीरे कम होता गया. और एक वक्त था जब साइंस के सभी अखबारों के अंदर साइंस का एक डिपार्टमेंट होता था, एक उसके अंदर कॉरेस्पॉन्डेंट्स होते थे, सब एडिटर होते थे, ब्यूरो होता था, तमाम चीज़ें होती थी. वक्त के साथ लोगों को साइंस के अंदर वो मसाला जो ठीक से परोसा जाना चाहिए था, वो शायद नहीं पहुंच पाया, और वो रेगुलर नहीं रहा, या तो ऐसी न्यूज़ उनके पास नहीं थी जो लोगों को अट्रैक्ट कर सके, और अखबार को ये लगा कि हमारा जो अखबार है वो तभी बिकेगा जब लोगों के अंदर उसके अंदर सेंसेशनल न्यूज़ होंगी. तो उन सब को लेके जब उन्होंने अपना स्टाफ कम करना शुरू किया, तो वक्त वक्त पर जो साइंस और टेक्नोलॉजी की न्यूज़ पैदा होती हैं, उनको कवर करने की कमी महसूस की गई. लिहाजा ये ज़रूरी हो गया कि कोई एक ऐसी इंस्टीट्यूशन और एक बॉडी तैयार हो
जो इन अखबारों को, इन न्यूज चैनल्स को, और चाहे वो डिजिटल हो, चाहे वो सोशल हो, चाहे वो मीडिया इलेक्ट्रॉनिक हो या प्रिंट हो, उनको वो मुहैया करा सके, वो वक्त पे वो न्यूज दे सके, ऐसी साइंस न्यूज एजेंसी की जरूरत पड़ी। तो हम और आप मिलके जब हम इसको जॉब तैयार कर रहे हैं, जिसको एक अमली जामा पहनाने की कोशिश कर रहे हैं, और उसके अंदर जैसा मजरूह सुल्तानपुरी ने कहा था, पूरा शेर तो मुझे अच्छे से याद नहीं, कि लोग जुड़ते चले गए और कारवां बनता चला गया। तो मुझे उम्मीद है इंशाल्लाह कि हम आगे इसमें कामयाब होंगे और इस तरह से हमारे साथ और लोग जुड़ेंगे और हम साइंस की इस न्यूज़ एजेंसी जिसकी हमने कल्पना की है उसको हम एक शक्ल दे पाएंगे और उसको एक हकीकत में तब्दील कर पाएंगे। जी बिल्कुल, और वो लगातार विज्ञान समाचार का और जो साइंस टेक्नोलॉजी न्यूज़ ऑफ इंडिया का जो अभी जनवरी इसी वर्ष जो शुरुआत हुई है, माफी चाहूंगा निमिष जी, बट मेरी कोशिश, मैं आपसे भी एक सवाल करना चाहूंगा कि साइंस फिल्म फेस्टिवल के बारे में एक लंबा इतिहास है उसका, 10 साल पूरे होने वाले हैं और आपने उसको देखा है, उसको आपने अपने तन मन पूरा लगा के पूरे जोशो खरोश के साथ और पैशन के साथ जिस तरह से आप उसको करते हैं, ISF में गुज़िश्ता साल ISF में हुए इंडिया इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल कि किस तरह से आपने एक अमली जामा पहनाया, किस तरह से हमारे पास तमाम फिल्में आई, किस तरह से हमारे पास अलग अलग देशों मुल्कों से लोगों ने उसके अंदर पार्टिसिपेशन किया, वो बहुत ज़रूरी है हमारी इस ऑडियंस को ये बताना कि साइंस जैसे ड्राई और ड्रैप सब्जेक्ट के अंदर ऐसी बढ़िया फिल्में बनती हैं जो जिनके अंदर लैंग्वेज और जो बाउंड्रीज हैं देशों की वो बेमायने हो जाती हैं। तो मैं चाहूँगा कि अगर थोड़ा सा आप उसके बारे में बताएं और अपना अपने पर्सनल जो आपके एक्सपीरियंसेस हैं वो हमसे साझा करें ताकि हमारे बहुत सारे लोग जो इसके अंदर जुड़ना चाहते हैं, समझना चाहते हैं, और साइंस फिल्म और खासकर चूंकि ये एक प्लेटफॉर्म है जहां हम सिनेमा एकेडमिक्स के साथ बात करते हैं, तो यहाँ ये बहुत ज़रूरी हो जाता है कि हम आने वाली नस्ल को भी ये बताएं कि साइंस फिल्म फेस्टिवल के अंदर अपॉर्चुनिटीज भरपूर हैं, भरमार हैं, और जहाँ चाह वहाँ रहा, तो उन सब को थोड़ा सा लाइट डालें तो मजा आएगा। बिल्कुल सर, और वो पूरा जो हम लोगों ने ये फिल्म फेस्टिवल 2011 में शुरू किया था, ये इंडियन साइंस कांग्रेस के साथ में शुरू हुआ था और वहां पर शायद उतना ये आम जनता के संग उसका जुड़ाव नहीं हो पा रहा था, तो उसके बाद इस फिल्म फेस्टिवल को निकालकर नेशनल काउंसिल ऑफ साइंस म्यूजियम के साथ जोड़ा गया और जो विज्ञान संग्रहालय है देश में, साइंस सेंटर्स हैं देश में, जहाँ जहाँ पर भी उनका एक अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर है, वो बेंगलुरु है, वो लखनऊ है, वो कोलकाता है, मुंबई है, तो उन शहरों में ये फेस्टिवल आयोजित किए गए लगभग 4-5 साल। और उसके बाद हमें लगा कि जो हमारी यूनिवर्सिटीज़ हैं, जो विश्वविद्यालय हैं जहाँ पर मास कम्युनिकेशन और फिल्म स्टडीज की पढ़ाई होती है, जहाँ पर वो स्टेक होल्डर्स हैं, वो बडिंग फिल्म मेकर्स हैं, बडिंग कम्युनिकेटर्स हैं, राइटर्स हैं, उन्हें हम एक्सप्लोर कर सकते हैं, तो उस सोच के साथ में हमने इसको गुवाहाटी यूनिवर्सिटी और फिर जो मोहाली में एक तो विश्वविद्यालय के साथ में हमने चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी के साथ में किया और फिर स्टेट काउंसिल्स में भी हमने इसको कोलैबोरेट भी त्रिपुरा काउंसिल के साथ में, जो साइंस टेक्नोलॉजी काउंसिल है उसके साथ में इसको किया जाना था लेकिन वो कोविड की वजह से अभी पोस्टपोन हो गया है। तो इसमें हमने कोशिश की सर कि जो हमारा एक ऑडियो विजुअल है, एक ऐसा मीडियम है, एक मोस्ट पावरफुल मीडिया है जिससे हम साइंस को पर्दे पर दिखाते हैं और ये तमाम सारे फिल्म मेकर्स लंबे समय से हमारी अलग अलग डिपार्टमेंट, मिनिस्ट्रीज, काउंसिल्स इसमें अच्छा बजट खर्च करते हैं, हमारे UN बॉडीज हैं, नेशनल, इंटरनेशनल बहुत सारे इंस्टीट्यूशंस इसमें लगे हुए हैं, तो उनके लिए कोई एक ऐसा मंच नहीं था जो ये नेशनल साइंस फिल्म फेस्टिवल ऑफ इंडिया ये सामने निकल के आया। और इसमें न केवल प्रोफेशनल फिल्म मेकर्स, उसके साथ साथ जो हमारे स्टूडेंट फिल्म मेकर्स हैं, जो कॉलेज के हैं, जो रिसर्च स्कॉलर्स हैं, जो हमारे स्कूल के फिल्म मेकर्स हैं, और हमारा जो आम आदमी फिल्म मेकर्स है, और हमारे जो इंस्टीट्यूशंस हैं, उन सभी को हमने इसको अलग अलग कैटेगरीज में शामिल किया है और हम कोशिश करते हैं कि उसमें जो साइंस की बात है, जो हमको हमारे आम आदमी तक जाना चाहिए,
उसकी अपनी भाषा में जानी चाहिए, वो चाहे हिंदी हो, तमिल हो, तेलुगु हो, हम इसको कोशिश करते हैं कि वो हमारी जो रीजनल लैंग्वेजेस हैं उसमें हमें साइंस की फिल्में मिलें। और साइंस की डॉक्यूमेंट्रीज या साइंस की जो शॉर्ट फिल्में हैं उससे मायने ये है, वो फिल्में साइंस पे हैं, टेक्नोलॉजी पे हैं, एनवायरमेंट पे हैं, इकोलॉजी पे हैं, वाइल्ड लाइफ में हैं, बायोडाइवर्सिटी पे हैं, नए इनोवेशंस पे हैं, और जो टेक्नोलॉजीज डेवलप हो चुकी हैं उन पे हैं, हमारे साइंस के इतिहास में हैं। तो एक बहुत बड़ा वाइड स्पेक्ट्रम है। और इस फेस्टिवल में हम कोशिश करते हैं कि बॉलीवुड को भी जोड़ें, इसमें श्याम बेनेगल भी आते हैं, इसमें मधुर भंडारकर भी आते हैं, इसमें डॉक्टर माइक पांडे भी आते हैं, इसमें अमोल पालेकर भी आते हैं, इसमें साइंटिस्ट IIT से भी आते हैं और हमारे इंस्टीट्यूशन से भी आते हैं। और फिल्म मेकर्स का एक बहुत बड़ा हमारे पास बेस है, जो हमारे स्टेक होल्डर्स हैं, हर एज ग्रुप के हर एक तरीके के फिल्म मेकर्स इसमें आते हैं और वो अपने आप को ढालते हैं कि हाँ इस साइंस में किस तरह की फिल्में बन सकती हैं। और साइंटिस्ट उनको बताते हैं जब इंटरेक्शन होता है कि हम जो रिसर्च कर रहे हैं उसमें कितना पोटेंशियल है, क्या वो टेक होम मैसेज हमारे ऑडियंस को साइंस की फिल्मों में दे सकते हैं। तो यहाँ पर एक ऐसा प्लेटफॉर्म बन गया है जिसमें वैरायटी ऑफ स्टेक होल्डर्स, जिसमें जर्नलिस्ट भी है, साइंटिस्ट भी है, पॉलिसी मेकर्स भी है, फिल्म मेकर्स भी है, राइटर्स भी है, बॉलीवुड भी है, और एक आम आदमी भी है, दर्शक भी है, टीचर्स भी है, रिसर्च स्कॉलर्स भी है। तो एक एक बड़ा प्लेटफॉर्म है जिसमें सभी लोग आते हैं और इस साइंस फिल्म के कल्चर को इस फेस्टिवल ने एक आगे बढ़ाया है देश में। और लोगों को जो अभी तक जो फिल्में मुश्किल होता था देखने में, वो सोशल मीडिया के थ्रू ये फेस्टिवल आगे बढ़ा रहा है। फेस्टिवल जब होता है तब तो ये फिल्में दिखाई जाती हैं, उसके अलावा ये फिल्में स्कूलों कॉलेजों के जरिए भी, अलग अलग प्लेटफॉर्म के जरिए भी दिखाई जाती हैं। तो कोशिश की हम लोग कर रहे हैं सर कि, और अभी तक ये फेस्टिवल इंडिया तक सीमित था और अब हमने प्रयास किया है, जो हमारा इंडिया इंटरनेशनल साइंस फिल्म फेस्टिवल, साइंस फेस्टिवल होता है, एक बहुत बड़ा फेस्टिवल जिसके बारे में हम आपके और जानना चाहेंगे, जिसको होस्ट किया था विज्ञान प्रसार ने कोलकाता में 2019 में। इस फेस्टिवल में भी मौका मिला इंटरनेशनल साइंस फिल्म फेस्टिवल ऑफ इंडिया करने के लिए, और उसमें दुनिया के लगभग 20 देशों से फिल्में आईं। नोवा जैसी जो प्रोडक्शन कंपनी है USA की, वहां से पार्टनरशिप हमको मिली, और इसके साथ हमारे साथ यूनिसेफ से लेके दूरदर्शन, आकाशवाणी और तमाम इंटरनेशनल जो एजेंसीज हैं, वो जर्मनी के हैं, वो नॉर्वे के हैं, वो फ्रांस के हैं, बहुत सारे देशों का, कनाडा, रशिया, सभी फिल्म मेकर्स आ रहे हैं हमारे पास। और एक एक, एक अच्छा प्लेटफॉर्म हम कोशिश कर रहे हैं कि आने वाले समय में ये बने। तो सर, यहाँ पर मैं आपसे जानना चाहूंगा, जो हमारा एक इंडिया इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल है, देश का अभी तक का एक बड़ा फेस्टिवल जिसके आयोजन का जिम्मेदारी विज्ञान प्रसार को दी गई, उसके बारे में आप संक्षेप में बताएं, उसके बाद हम और बात करते हैं साइंस कम्युनिकेशन प्रोग्राम्स के। राइट, पिछले साल नवंबर में, नवंबर 2019, वी ऑल विटनेस दैट वी पार्टिसिपेटेड ऑर्गेनाइज्ड एंड वी वर गिवन दिस चांस टू ऑर्गेनाइज वन ऑफ द इंडियाज लार्जेस्ट साइंस फेस्टिवल्स। दिस इज कॉल्ड द इंडिया इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल, विद इन विच we are happy to say and that we had a great support from Professor Debamitra Mitra, the ex-director of SRFTI, to have shouldered the responsibility with Vigyan Prasad to hold the India International Science Festival. And Nimishji, the entire credit, of course, the entire world knows about it, that the entire credit of organizing it single-handedly with the help of ex-director SRFTI and the people of SRFTI, we were able to organize this successfully with people, not only, as we said, people from within the country, but we had entries from other countries. We had entries from countries like in South Asia, countries from Europe, countries from US and other places had participated. And within which I think we came across a number of participants also who arrived and visited and participated in this festival. And this was possible with the help of number of organizations that stood by us in those times. Deutsche Welle from Germany, which is a national public broadcaster of Germany. We had people, individuals like Brigitte from Switzerland, who is wildlife enthusiast and goes around saving elephants all over the country. And we also had other people, and we had people like
veterans like Abhijit Dasgupta and others who were there to support and help us and talk about different facets and aspects of various. The jury that took part was very eminent. I'm glad to say that I myself have seen a lot of Bollywood celebrities who have participated in our programs. People like Mukesh Sharma, people like Vikram Gokhale, people like Siddharth Kak and others have, and Partha Ghosh and others have very happily, you know, joined and participated with us. And on this platform, I welcome and I invite and I also invoke the scientist hidden behind everybody. When I say scientist, a person who has the ability to ask questions, and a filmmaker, and particularly a person in media journalism, is a person who keeps on asking questions, is somebody who is a born scientist. So I would just invoke that scientist hidden within everyone who's listening to us today to come forward, right? Put up thoughts, ideas. And as I said, we have a complete channel called, an OTT channel called IndiaScience.in, where we regularly require a lot of content to be generated and created. And content can only be created when you have substantial set of questions to ask and tell the audience about it. And science is all about it. Science is systematized common sense, and how interestingly we can put it forth in terms of, you know, visuals, in terms of ways, languages that a person can communicate. There are movies which are absolutely without any sound, without any dialogues, are still very powerful. So such a powerful medium can become a very effective tool in expanding the outreach of science communication and popularization. Ever since Nimish ji, you and I have come together, हमारी ये कोशिश रही है कि उसको, जैसे मैंने कहा लैब टू लैंड, ऐसा मेरी आपसे आज सुबह जिक्र भी हो रहा था, तो आपने कहा ऐसा कुछ लैब टू मीडिया या लैब टू शायद फिल्म स्टूडियो भी कुछ करके कुछ प्रोग्राम है, तो मैं चाहूँगा उस पर थोड़ा सा अगर आप रोशनी डालें, ताकि हमारे जितने भी सुनने वाले हैं उनको ये एहसास हो कि खासकर इस वक्त जब कोरोना का पैंडेमिक चल रहा है, जहाँ आज तक लोगों का ध्यान, आज तक लोगों का वो जो एम्फेसिस है वो साइंस पे इतना नहीं था, आज हर आदमी की निगाह ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी और एस्ट्राजेनेका पे लगी है, आज हर आदमी की निगाह सीरम इंस्टीट्यूट पे लगी है, आज हर आदमी की निगाह नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी पे लगी है, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ इम्यूनोलॉजी पे लगी है, और तमाम उन सारे साइंसदानों पे लगी है जो इस वक्त दिन रात उस कोशिश में लगे हैं कि इस बीमारी का कोई तोड़ निकाला जा सके। तो खासकर ऐसे वक्त पे जब साइंस के लिए लोगों के अंदर एक नेसेसिटी के वजह से एक जागरूकता है, एक एम्फेसिस है, एक उनके अंदर जिज्ञासा है, उस वक्त ये बहुत ज़रूरी हो जाता है कि साइंस का जो ये मीडिया है बहुत पावरफुल और बहुत सक्षम हो सके। तो मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि आपने एक लंबा अरसा, ना सिर्फ आप खुद एक साइंस कम्युनिकेशन के उस बैच के स्टूडेंट हैं, और आप खुद, जैसा अभी तारुफ में बताया गया, आप गोल्ड मेडलिस्ट रहे, तो मैं ये जानना चाहूँगा कि साइंस कम्युनिकेशन को लेके एक आम अवधारणा है, एक आम एक परसेप्शन है कि अगर साइंस में कम्युनिकेशन किया तो कल क्या मुझे कोई नौकरी देगा, कल क्या मुझे कोई जॉब एवेन्यू मिलेगा, या कल मैं कैसे करूंगा। तो मेरे ख्याल से आज जिस तरह से विज्ञान प्रसार, PID, NISCARE, तमाम ऐसे इंस्टीट्यूट्स हैं, और जितने भी मास कम्युनिकेशन के इंस्टीट्यूट्स हैं, खासकर जामिया है, चाहे मानु हैदराबाद है, या तमाम कॉलेजेस हैं, वहाँ पे बहुत तेज़ी से हो रहा है। आपका इन सब के बारे में आपकी क्या राय है, क्या आपका एक्सपीरियंस रहा है, थोड़ा सा अगर आप साझा करें तो बहुत अच्छा रहेगा। जी सर, our National Council of Science and Technology Communication, जिसका जिक्र आपने किया, NCSTC has started these academic courses in Indian universities during 1995-96. And more than 15-16 universities were identified to initiate the science communication
full-time two-year MSc course, MSc in Science Communication or MSc Master of Science in Mass Communication in Science and Technology, and some PG diplomas of 1 year or so. And in courses mein koshish ki gayi ki science, health, environment, sara kuch communication un bachon ko sikhaya jaye jo BSc jo science graduate hain, चाहे वो MEBS करके आए, चाहे वो BTEC करके आए, चाहे वो BSc करके आए, उनको इस कोर्सेज में दाखिला देना शुरू किया गया. और ये कोर्सेज आज भी चल रहे हैं. समय के साथ साथ अब जरूरत इस बात की है कि इन कोर्सेज में अच्छा बेहतर लिटरेचर डेवलप किया जाए, अच्छी किताबें बनाई जाएं. अभी तक बहुत सारी किताबें हैं देश में और दुनिया में जिनसे यहाँ पर पढ़ाई की जाती है. और जो बात रही कि ऐसा जो मैसेज देश में एक जा रहा है कि साइंस कम्युनिकेशन में कोई जॉब अपॉर्चुनिटी नहीं है, ऐसा बिल्कुल गलत है. क्योंकि मैं बता दूं कि साइंस कम्युनिकेशन एक ऐसा फील्ड है जिस जो हेल्थ सेक्टर में, कॉरपोरेट सेक्टर में, पब्लिक रिलेशन सेक्टर में, डिजिटल, हमारा जो ऑनलाइन मीडिया है, टीवी चैनल्स हैं, अखबार हैं, हमारे इंटरनेशनल और नेशनल NGOs हैं, UN बॉडीज हैं, एक बहुत बड़ा इसमें सेगमेंट है जहां पर जॉब की पूरी संभावनाएं रहती हैं. और आज साइंस कम्युनिकेशन के जो कोर्सेज हैं उनसे जो पास आउट हो चुके हैं, जो निकल के आए हैं, वो चाहे हमारा न्यूक्लियर पावर कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया हो, हमारे मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस के लैब हों, DST के हमारे लैब हैं, विज्ञान प्रसार है, सभी में काम कर रहे हैं, तमाम TV चैनल्स हैं, IIM जैसे संस्थानों में पब्लिक रिलेशन का काम देख रहे हैं, बहुत सारे लोग विदेशों में हैं. तो ये कहना बिल्कुल गलत है और इस चीज़ को समझने की ज़रूरत है और समझाने की ज़रूरत है. क्योंकि जो हमारे पॉलिसी मेकर्स हैं, हमारे जो मीडिया के ओनर्स हैं, उनको ये बात समझने की ज़रूरत है. क्योंकि जब भी इसरो का कोई सैटेलाइट लॉन्च होता है या कोई भी मून मिशन होता है या कोई भी अर्थक्वेक होता है, कोई भी सुनामी की बात होती है या हमारे डिफेंस सेक्टर में टेक्नोलॉजी की बात होती है, हम बायोटेक्नोलॉजी या हम एग्रीकल्चर फार्मिंग की हम बात करते हैं, हम किसी भी विषय की बात करते हैं. और अभी एक जो अनप्रेसिडेंटेड जो पैंडेमिक क्राइसिस हम देख रहे हैं, जो COVID-19, कोई भी चैनल, कोई भी मीडिया प्लेटफॉर्म अछूता नहीं है जहां पर मेडिकल साइंस कम्युनिकेशन की बात ना की जा रही हो. साइंस अवेयरनेस और साइंस कम्युनिकेशन के चैनल की बातें, के न्यूज के फीचर्स के राइटअप हमें ना दिखाई दे रहे हों. तो यहाँ पर इस बात को शायद हमारी मीडिया इंडस्ट्री सही तरीके से समझ नहीं पाई और शायद हमारे जो जो कोर्सेज आरंभ किए गए, जो शुरू किए गए, उनके जो पॉलिसी मेकर्स थे, उनके जो टीचर्स थे, वो शायद मीडिया को ये बातें, उस कम्युनिकेशन सेक्टर को ये बातें समझा नहीं पाए. तो वो सिर्फ एक जो गैप रहा उसको भरे जाने की ज़रूरत है. और ये बताने की ज़रूरत है कि एक भी दिन ऐसा नहीं होता है किसी भी TV चैनल में, किसी भी अखबार के ऑफिस में, किसी भी न्यूज रूम में या किसी भी हमारे कॉरपोरेट सेक्टर में, जब हम क्लाइमेट चेंज की, ग्लोबल वार्मिंग की, पानी की, एनर्जी की, डिफेंस से लेके हमारे इनोवेशंस, जो भी टेक्नोलॉजी हो रही है, डेवलपमेंट हो रहे हैं, उसकी हम बात ना करें, हम मौसम की जानकारियों की बात ना करें, हम बिगड़ते हुए आबो हवा की बात ना करें, हम नाइट्रोजन और कार्बन डाइऑक्साइड और कार्बन मोनोऑक्साइड की बात ना करें, शायद ही कोई ऐसा दिन होता हो. तो यहाँ पर ये समझना होगा हमारे जो चीफ एडिटर्स हैं, हमारे जो मीडिया ओनर्स हैं, उनको, कि हमें अखबारों में, चैनल्स में किस तरह की जरूरत है. और यहाँ पर एक बात और मैं कहना चाहूंगा सर, कि हमारे जो लैब हैं, हमारे जो प्रयोगशालाएं हैं, वहाँ पे भी, वहाँ भी इस तरह का कल्चर की जरूरत है. क्योंकि एक साइंटिस्ट जिसका काम एक अपनी रिसर्च को करना है, रिसर्च पेपर के जरिए वो अपनी बात को कम्युनिकेट करता है, उसको शायद ये ट्रेनिंग नहीं होती. इसके लिए बहुत सारी ट्रेनिंग प्रोग्राम किए जा रहे हैं, लेकिन हमारे DST, DBT, मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस के जो लैब हैं, वहाँ भी इन कोर्सेज को एस्टेब्लिश करने की, एक पोस्ट क्रिएट करने की जरूरत है, जो पब्लिक रिलेशन ऑफिसर या साइंटिस्ट ऑफ साइंस कम्युनिकेशन, जो साइंस कम्युनिकेशन का डिपार्टमेंट वहाँ बनाया जाए. वहाँ पर जो बच्चे निकलते हैं ये MSc कोर्सेज करके और वो PhD भी करते हैं, उनको एक जॉब के अवसर मुहैया कराए जाए, इस बात की बहुत जरूरत है. बहुत अच्छा, बहुत अच्छा. और मैं आपकी बात में दो बातें और ऐड करना चाहूंगा कि मीडिया की जो पॉसिबिलिटीज़ हैं, साइंस मीडिया की पॉसिबिलिटीज़ बहुत हैं, और आपने जो गिनाया, उसके अलावा गवर्नमेंट सेक्टर के अंदर जैसे आपने कहा CSIR की करीब 38 लैब्स हैं, और हर एक लैब के अंदर एक मीडिया से रिलेटेड एक आदमी या दो आदमियों की सख्त ज़रूरत है, इसको CSIR ने बखूबी समझ लिया. तो गुज़श्ता हफ्ते के अंदर हमारे विज्ञान प्रसार के
स्टूडियो के अंदर जनाब शेखर मांडे साहब आए जो डीजी हैं, उनसे भी मेरी गुफ्तगू हुई और उसके अंदर उनसे हमने इस बात को बहुत तेजी से कहा कि साहब देखिए तमाम जो साइंस की तमाम चीज़ें जो आप लोग सीएसआईआर में करते हैं वो महज आपके जो पब्लिकेशंस इंटरनल पब्लिकेशंस हैं उनमें बंद होके रह जाती हैं या आपके न्यूज़ आपके जो वेबसाइट्स हैं वहाँ तक जाती हैं, वहाँ तक रह जाती हैं। ये सख्त ज़रूरी है कि ना सिर्फ हिंदुस्तान में बल्कि हिंदुस्तान के बाहर तमाम जितने भी मीडिया के अखबारात हैं, जितने भी मीडिया के न्यूज़ चैनल्स हैं उन तक ये बखूबी पहुँचे, तभी जो हम काम कर रहे हैं वो लोगों तक पहुँच पाएगा। नहीं तो एक जनरल परसेप्शन जैसा बन चुका है कि हमारे मुल्क के अंदर जो भी साइंसी काम होता है उसका जो एक्चुअल फ़रोग होना चाहिए, जो उसका एक्चुअल प्रसार होना चाहिए वो नहीं हो पाता है। लिहाजा ये ज़रूरी है कि ये कि आपके साइंटिस्टों के अंदर एक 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 खौफ सा रहता है कि मैं अगर कुछ बात को समझाऊं तो वो अपने तरीके से समझाते हैं, अपने साइंटिफिक तरीके से समझाते हैं जो एक आम आदमी को समझ में नहीं आता। लिहाजा ये बहुत ज़रूरी हो जाता है कि एक पोजीशन ऐसी हो जो साइंस कम्युनिकेटर की वहाँ पर हो। तो इस कमी को ना सिर्फ DBT ने, DST के तमाम ऑटोनोमस इंस्टीट्यूट्स ने, DST के ऑटोनोमस इंस्टीट्यूट्स ने और MOUs के ऑटोनोमस इंस्टीट्यूट्स ने उस बात उस वक्त समझा जब 11 अक्टूबर के नोट में हमारे ऑनरेबल मिनिस्टर साहब के यहाँ से जब ये कहा गया कि मेडिकल की न्यूज़ तो तमाम अखबार में आ जाती हैं, एक हफ्ते के अंदर 4-5 न्यूज़ आ जाती हैं, ज़्यादा न्यूज़ आ जाती हैं, पर साइंस की इक्का दुक्का न्यूज़ आती है वो भी ऐसे कोने में दबी हुई आती है जिसको कोई पढ़ता नहीं। तो इसलिए बहुत ज़रूरी था कि इन सब के जितने भी काम आ रहे हैं उन सबको हम उजागर करें, लोगों तक पहुँचाएँ। तो ये एक मोमेंटम सा जनरेट हुआ है उस लीडरशिप लेवल पे जहाँ इसकी ज़रूरत को समझा जा रहा है और ख़ासकर इस वक्त जब आम आदमी के अंदर साइंस की कम्युनिकेशन की सख्त ज़रूरत है और उसको एक ऑल टाइम हाई पे पहुँचाना बहुत लाजमी है। तो मेरे ख्याल से ये बहुत इस नीड को समझा गया है और इस पर अब तेज़ी से काम हो रहा है। तो जिसका मतलब ये है कि ना सिर्फ 38 बल्कि 38x4 और 38x7 और 38x9, 7 से मतलब मेरा ये है कि वो चुनिंदा साइंसी मिनिस्ट्रीज जहाँ पे साइंस का उसके अंदर दखलंदाजी है और वो 9 मिनिस्ट्रीज जो एंसिलरी साइंस से जुड़ी रहती हैं जैसे रोड हैं तमाम हैं, तो इन सब के अंदर साइंस कम्युनिकेटर्स और उन सब की पोजिशंस मुझे लगता है कि आने वाले फाइनेंशियल ईयर में या उससे अगले आने वाले ईयर में ज़रूर तैयार होंगी और एक करीब 100-150 से 200 पोजीशंस मुझे उम्मीद है कि वो हम सब मिलके एक मोमेंटम जनरेट करके एक स्टार्ट कर पाएंगे। तो ये तो थी बात गवर्नमेंट सेक्टर की, बट प्राइवेट सेक्टर के अंदर तमाम अपॉर्चुनिटीज़ हैं। हम सोचते हैं कि अखबारों ने अपने साइंस के डिपार्टमेंट्स बंद कर दिए हैं, वो कर दिए, तो बात सिर्फ मीडिया तक नहीं रुकती है क्योंकि देखिए साइंस के अंदर ना सिर्फ पॉपुलर साइंस बट रिसर्च साइंस भी होता है। पूरे देश पूरी दुनिया के अंदर करीब 18 लाख आर्टिकल्स हर साल जनरेट होते हैं, रिसर्च आर्टिकल्स जनरेट होते हैं। उन रिसर्च आर्टिकल्स को मैक्सिमम अंग्रेजी में लिखा जाना होता है ताकि एक आम आदमी तक पहुंच सके। लिहाजा उन आर्टिकल्स को, रिसर्च आर्टिकल्स को, उनमें से 50% से ज़्यादा के लोग नॉन नेटिव इंग्लिश स्पीकर्स होते हैं जो या तो ईस्ट ब्लॉक कंट्री से होते हैं या वो मिडल ईस्ट से होते हैं या वो साउथ ईस्ट एशिया से होते हैं जहाँ अंग्रेजी उनकी मादरी जबान नहीं है। लिहाजा वो जो लिखते हैं वो साइंटिस्ट अपना कंटेंट तो बहुत अच्छा लिखता है, लिखने की कोशिश करता है, पर अफसोस ये है कि वो इसका एक सेंटेंस इतना लंबा होता है कि उसके अंदर करीब 80 से 90 अल्फाज होते हैं। तो जब आप 80 से 90 अल्फाज का एक सेंटेंस लिखेंगे तो बाद में आप उनसे पूछें कि भाई आपने लिखा क्या है, तो आप तो घबरा जाएंगे, नहीं बता पाएंगे। तो ये उसी तरह से है जिस तरह से मुझे बचपन में कहा जाता था कि इट्स एज कॉम्प्लिकेटेड एज काउंटिंग द लेग्स ऑफ अ कैटरपिलर। तो उसी तरह से उस एरिया के अंदर साइंस कॉपी एडिटिंग का भी एक बहुत बड़ा काम है, जो साइंस में अगर आपने जर्नलिज्म में लोगों को कॉपी एडिटिंग सिखाई है, बताया है कि आप एक कंसिस्टेंसी और एक स्टाइल मैनुअल को फॉलो करें, चाहे वो शिकागो हो, AMO हो, APA हो, तमाम तरह के वैंकूवर हैं, तमाम तरह की स्टाइल सीट से अगर आप उन्हें वाकिफ करते हैं तो आप एक नस्ल ऐसी तैयार करते हैं जिसके लिए देश के अंदर 25,000 से ज़्यादा लोगों की आज ज़रूरत है।
अफसोस इस बात का है कि ये 25,000 से लोगों की जो पोजीशंस हैं, ये छोटी बड़ी वो सारी कंपनीज को चाहिए जो साइंस रिसर्च जर्नल जो बाहर से आते हैं, जो मगरिब से आते हैं, जिनका जिनकी लैंग्वेज एडिटिंग के लिए आपको साइंस दानों की जरूरत है, जिसको साइंस का बेसिक अंडरस्टैंडिंग और कॉपी एडिटिंग की ट्रेनिंग मिली हुई हो। मुझे याद है 1990 में जब मैंने ये काम शुरू किया तो मेरे लिए एक हरकुलियन टास्क था। मैं जा जाके अंग्रेजी पढ़े लिखे बच्चों को, साइंस को अधिकतर अंग्रेजी में ही, मास कम्युनिकेशन में मास्टर्स के लेवल में अंग्रेजी में ही पढ़ाई जाती है, तो उनको लेके आता था, उनकी अंग्रेजी को ठीक करता था, उनके साइंसी नॉलेज को यूज करके एक नई फसल तैयार करी जो आज अच्छे अच्छे बड़े ओहदों पे बैठी है। तो आप तो ये एक तरफ तो हम बात करते हैं गवर्नमेंट सेक्टर की, एक तरफ बात करते हैं नॉन गवर्नमेंट सेक्टर की जहाँ पे ये तमाम पोजीशंस अवेलेबल है। तो इसके बारे में भी एक जागरूकता हमें अपने लोगों में फैलानी होगी ताकि लोगों को समझ में आए और लोग आगे बढ़ के आए और इसको एम्ब्रेस करें कि साइंस कम्युनिकेशन जो है वो एक ऐसा कोई सब्जेक्ट नहीं है कि जैसे आपने मास कम्युनिकेशन, तमाम स्कूल कॉलेज खुले हैं और तमाम भीड़ तैयार हो गई है और उनको नौकरी नहीं मिल रही है, पर इसके अंदर मैं आज आपसे इस फोरम से कहना चाहता हूं कि कोशिश कीजिए जहां जहां वहां रहा तो जहां, और आप किसे जिसे कहते हैं ना वो मदद अपनी मदद खुद कीजिए और खुदा आपकी मदद करने को तैयार खड़ा है। तो बिल्कुल, तो ये सब चीजें हैं, तो साइंस की कम्युनिकेशन के अंदर तमाम अपॉर्चुनिटीज हैं और तमाम चीजें बिल्कुल, और बहुत सारे आज यूनिवर्सिटीज तैयार हैं इसको आगे बढ़ाने के लिए। लखनऊ यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर से मेरी बात हुई, वो उस कोर्स को और ज्यादा आगे बढ़ाना चाहते हैं जो वहां पर ये कोर्स रन किया जा रहा है। और ये डीएसटी ने 1995 या 98 में ये कोर्स आरम्भ किया था, तो डिपार्टमेंट ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी ने बहुत सारे जगहों पर ये, और जामिया मिलिया इस्लामिया का जो MCRC है वहाँ विज्ञान प्रसार ने अभी पिछले करीब 1.5 बरस पहले चॉइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम में कोर्स आरंभ किया, 1 साल के लिए वीकेंड क्लासेस इसके होते थे और एक बहुत अच्छा इसका आउटपुट आउटकम निकल के आया। तो सर अगर हम इन कोर्सेज से इतर अगर बात करें अपने जो भाषाई विज्ञान संचार की देश में बहुत जरूरत है, क्योंकि ये देश में तमाम भाषाएं बोली जाती हैं, बहुत सारे डायलेक्ट बोले जाते हैं, यहाँ पर पानी और बानी जो है वो कुछ कोस पे बदल जाता है। तो जो हमारी भाषाएं हैं वो तमिल है, तेलुगु है, कन्नड़ है, मलयालम है, बांग्ला है, मराठी है, गुजराती है, हिंदी है, उर्दू है, सभी में हमको साइंस को कम्युनिकेट करने की जरूरत है, क्योंकि हम किसी भी भाषा बोलने वाले व्यक्ति से, इंडिविजुअल से, उसकी भाषा में साइंस को समझने का अधिकार नहीं छीन सकते। तो हम वो उस भाषा को सम्मान देते हुए आपने एक बहुत बड़ी और बहुत अच्छी पहल की है कि भाषा के ऊपर विज्ञान संचार की परियोजनाएं शुरू की जाएं, तो उसके पीछे का मकसद, उसका ऑब्जेक्टिव को आप बताते हुए हमको बताएं कि ये कितनी बड़ी परियोजना है जिसमें पूरा देश हमारे सामने खड़ा है और बहुत सारे तमाम स्टेक होल्डर्स, वो चाहे स्कूल कॉलेज के बच्चे हों, टीचर्स हों, आम आदमी हो, पत्रकार हो, विज्ञान के संचारक हों, वैज्ञानिक हों, पॉलिसी मेकर्स हों, किसान हों, पंचायत के लीडर्स हैं, महिलाएं हैं, युवा हैं, वो सब उसका वेलकम कर रहे हैं। और बहुत सारा अभी एक प्रोजेक्ट पायलट लेवल पर ये इसको किया गया, तो उसके बारे में मैं आपसे विस्तार से यहाँ जानना चाहूंगा, जो भाषा प्रोजेक्ट है। बिल्कुल बिल्कुल, देखिए ऐसा है कि देश में करीब 15 से ज्यादा हमारी इंडियन लैंग्वेजेस हैं और इन इंडियन लैंग्वेजेस के अंदर, और जब तक आप एक आम आदमी से उसकी जुबान में नहीं कनेक्ट करते हैं तब तक मज़ा नहीं आता है, तब तक आप वो आइस ब्रेकिंग जिसे कहते हैं वो नहीं कर पाते, और ख़ासकर जब साइंस टेक्नोलॉजी जैसे सब्जेक्ट्स को आप आम आदमी तक पहुंचाना चाहते हैं तो उसकी मादर ज़बान के अंदर ये बहुत लाजमी हो जाता है और बहुत इम्पॉर्टेंट हो जाता है कि आप उसके अंदर इस काम को करें। लिहाजा विज्ञान प्रसार में 5 दिसंबर 2018 में जब मैंने ज्वाइन किया तो ये कमी महसूस की कि हमारी जो भाषाएँ हैं उसके अंदर हम अगर तेज़ी से काम करें तो हम अपना आउटरीच बहुत तेजी से बढ़ा सकते हैं और लोगों तक और करीबी तौर से जुड़ सकेंगे। इस कोशिश में पहली कोशिश हमारी रही उर्दू में, जिसमें हम, और सबसे अच्छा तो तभी होता है कि आपने किसी से बातचीत करने के बाद अगर उसको आपको कंटिन्यू करना है तो उसके साथ आपको एक कम्युनिकेट, एक लेटर्स लिखने पड़ते हैं, और लेटर्स अगर मास तरीके पर लिखे जाएँ तो वो न्यूज़ लेटर हों। तो इस तरह से पहला न्यूज़ लेटर मेरी एक कलीग हैं जिनका नाम लेना यहाँ बहुत ज़रूरी होता है, डॉक्टर इरफाना बेगम,
उनके साथ मिलके हमने उर्दू की कोर कमेटी तैयार करी, उन सब लोगों को इकट्ठा किया जो उर्दू की हिमायत करते हैं और उर्दू के साइंसदान रहे हैं। उर्दू के अंदर उनकी ये कोशिश रही कि हम उर्दू के अंदर साइंस कम्युनिकेशन कर सकें। इस कोशिश में पहला कदम था हमारा तजस्सुस नाम का पहला न्यूज लेटर। उर्दू के अंदर ये वाबस्ता निकल रहा है और लगातार एक साल से ऊपर हो गया, हमारे 12 से ज़्यादा इश्यूज उसके निकल चुके हैं और हर महीने टाइम से वक्त से निकलता है। 8 से 16 पेज का ये न्यूज लेटर बखूबी निकल रहा है। बात यहीं ख़त्म नहीं होती है, हमने तजस्सुस की इस पहल को कई वर्कशॉप्स, कई वेबिनार्स के जरिए उसको आगे लेके चले और साथ में हमारी ये कोशिश रही कि ओरिजिनली रिटन आर्टिकल, ओरिजिनली रिटन बुक्स हो, ना कि उनका तर्जुमा हो, ना कि उनका ट्रांसलेशन हो। तर्जुमे के लिए तो तमाम किताबें, तमाम कंटेंट अवेलेबल है, लोगों ने बहुत कुछ पहले किया है। तो हमने उसके अंदर करीब 7-8 किताबों का प्रोडक्शन भी इस साल 1.5 साल के अंदर किया और ये कुछ किया। उर्दू से साथ जब चल रहे थे तो चूंकि बंगला थोड़ी बहुत मैंने अपने घर में सीखी थी तो वो उसका एक रुझान था, तो कलकत्ता की तरफ रुख किया हमने और वहाँ हमने पहला कॉन्फ्रेंस साइंस कम्युनिकेशन पॉपुलराइजेशन एंड एक्सटेंशन इन बंगाली द रोड अहेड करके एक वर्कशॉप, दो दिन की वर्कशॉप की, जिसके अंदर तमाम बंगाल में अलग अलग, जिस तरह कहते हैं कि ना मराठाओं और अब्दाली की जब लड़ाई हुई थी तो मराठाओं के दल के अलग अलग अलाव पक रहे थे, तो इसी तरह से हमारे कई बहुत सारे एनजीओज हैं बंगाल में जो अलग अलग तौर पे एक ही काम को करते हैं। हमारी कोशिश थी हम सबको इकट्ठा करके बंगला भाषा के अंदर साइंस कम्युनिकेशन पॉपुलराइजेशन एक्सटेंशन कर सकें। मुझे खुशी इस बात की है कि विवेकानंद विज्ञान मिशन के लोगों ने साथ दिया और हमने बंगाल जैसी जगह के अंदर उनके करीब 21 जिलों में से करीब 16 जिलों के अंदर हमने बाकायदा हर महीने 2-2 दिन के वर्कशॉप्स किए। हमने बखूबी उनका भी एक न्यूज़लेटर चालू किया, शुरू किया, जिसका नाम था विज्ञान कथा। आज मुझे फख्र है इस बात का कि लगातार 7वां-8वां एडिशन उसका निकल चुका है और बाकायदा निकलता जा रहा है, लोग उसे बहुत पसंद कर रहे हैं और बहुत साइंटिस्ट हैं बंगाल ने हमको बहुत साइंटिस्ट दिए हैं, उनमें से बहुत ज़्यादा पैशनेट साइंटिस्ट हमारे साथ जुड़े जिन्होंने मिलके कोविड का भी एक स्पेशल इशू निकाला। बात जब बंगाल की चल रही थी तो मेरा पिछली जिंदगी, जिसे कहते हैं प्राइवेट सेक्टर में जब मैं रहा तो एक अरसा मेरा मद्रास में गुजरा, चेन्नई में गुजरा, तमिल से भी एक लगाव बन गया था, लिहाजा तमिल में हमारे ऑर्गेनाइजेशन में एक बहुत फेमस पॉपुलर साइंस राइटर है डॉक्टर टीवी वेंकटेश्वरन, तो मैंने उनसे जिक्र किया और कहा कि भाई चलिए हम लोग चल के चेन्नई के अंदर तमिल में काम करते हैं और उसका नाम हमने रखा अरिवेल पलगई। अरिवेल होता है साइंस, पलगई होता है चबूतरा, जैसे गांव के अंदर एक चबूतरा होता है जहां लोग बैठकर बात करते हैं, तो हमने साइंस से चबूतरा बनाया, अरिवेल पलगी शुरू करी। बात वहां खत्म नहीं हुई, फिर हमने रुख किया कर्नाटक की तरफ और कन्नड़ा के अंदर कुतुहली के नाम से प्रोग्राम किया जिसके अंदर न्यूज लेटर, तमाम बुक्स और सेमिनार्स वगैरह किए। साथ में अब हम इन सब जगहों पर लगातार फिल्में भी बनाने की कोशिश कर रहे हैं, इंडिया साइंस की फिल्मों को डब करके वहां लेके जा रहे हैं। कर्नाटक से बढ़े हम आगे गुजरात पहुंचे, गुजरात के अंदर गुजराती में काम किया, नाम दिया उसको जिज्ञासा। मराठी से निकले पहुंचे, गुजराती से निकले पहुंचे महाराष्ट्र में और मराठी में शुरू किया मराठी विज्ञान पत्रिका। अभी ये काफला जो मोमेंटम है उसको बरकरार रखते हुए अगली मंजिलें हमारी तेलुगु और मलयालम, ऊपर उड़िया, असमिया और नेपाली में है और इस तरह से पूरी देश के अंदर पंजाबी, डोगरी, जितनी भी लैंग्वेजेस हैं उनके अंदर कोशिश है कि आने वाले वक्त में हम उसको हासिल कर पाएंगे। कोशिश जारी है, लोग जुड़ रहे हैं और उम्मीद है कामयाबी हमें मिलेगी। सर, जो लोगों के जुड़ने की बात है वो बहुत अहम बात आपने कही, क्योंकि एक साइंस कम्युनिकेशन में हम अपने स्टेक होल्डर्स को जितना अधिक, जितना ज्यादा जोड़ेंगे, वो हमारे अलग अलग स्टेट्स के लोग हैं, तमिल, तेलुगु, कन्नड़, मलयालम, जो भाषा बोलने वाले लोग हैं, बंगला और गुजराती, जो आपने बताया जिस तरह से वो भाषा का प्रोजेक्ट आगे चल रहा है। विज्ञान प्रसार का एक और महत्वाकांक्षी प्रोजेक्ट है पब्लिकेशंस डिवीजन, जो पब्लिकेशंस का काम करता है, किताबें छापता है तो, और फिल्मों का भी बहुत प्रोडक्शन विज्ञान प्रसार में होता है। तो आप किस तरह से जो देश के युवा हैं, जो वैज्ञानिक हैं, विज्ञान संचारक हैं, फिल्म मेकर्स हैं, उनसे आप कैसे उनको जोड़ना चाहेंगे विज्ञान प्रसार से कि वो आए
नए विषयों पर वो लेख लिखें। एक मंथली मैगजीन है विज्ञान प्रसार की, ड्रीम 2047 जो बायलिंगुअल मैगजीन है, तमाम जो हमारे भाषाई मैगजीन आपने जो बताया वो शुरू की हैं, उसमें किस तरह का कॉन्ट्रीब्यूशन हो सकता है, किस तरह के प्रकाशन विज्ञान प्रसार प्लान कर रहा है आने वाले समय में, जिसमें हमारे नए लेखकों को मौका मिले और वो आए और वो पुस्तकें लिखें और वो फिल्में बनाए, उसके बारे में हम आपसे जानना चाहेंगे। इंडीड अ वेरी गुड क्वेश्चन, बिकॉज पब्लिकेशंस हैव ऑलवेज बीन एन इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ एनी साइंस एनी कम्युनिकेशन प्रोजेक्ट फॉर से एंड साइंस व्हाई साइड कम्युनिकेशन वी हैव अदर aspects as well for which publications have always played an important role. No matter things have gotten digital, no matter things have gone into e-forms, PDF forms, flip forms, and whatever forms you may call about it, but still, the love to have a book in your hand shall remain. And in this course, for last 30 years, Vigyan Prasar has produced more than 300 originally written titles, which is a good number to boast about. My father, who was into publishing for all these years, always used to quote one thing: "आप किताब लिखते हैं तो आप अमर हो जाते हैं। तो ये बहुत जरूरी है कि आप जरूर कुछ ना कुछ लिखें और अपने अंदर छिपे हुए लेखक को उसको लेके आएं। And for that matter, हमारा जो publications division है, जिसकी आप सरपरस्त की आप आजकल आपके हाथों में है और जिसके चलते हम ड्रीम को बकायदा हर महीने वक्त से निकाल पाते हैं और हमारी सब्सक्रिप्शन और हमारा जो रीडरशिप है वो पिछले गुज़िश्ता कई सालों में बढ़ी है। आज मुझे फख्र है इस बात को कहते हुए कि ड्रीम 2047 आज 36,000 का सब्सक्रिप्शन लेके चलती है मंथ का, और पेंडेमिक के दौरान हमें इतने मैसेजेस मिले हैं कि हमने उसको जिस तरह से ई फॉर्म में लोगों तक पहुंचाया वो बहुत लोगों ने पसंद किया। तो इस बात से हमारी हौसला अफजाई होती है, आगे बढ़ते हैं, और मुझे उम्मीद है कि पब्लिकेशंस डिवीजन के अंदर जो हम न्यूज़लेटर्स, मंथलीज, बुक्स, मेजर रेफरेंस वर्क और अब कॉफी टेबल बुक्स का जो हम निर्माण कर रहे हैं वो लोगों तक बहुत पसंद आएगी। और खासकर इसके अंदर जैसे आपने अभी आह्वान किया, आपने इन्वोक किया, आपने इनवाइट किया, मैं भी इस प्लेटफॉर्म से उन सभी लोगों को जो इसको सुन रहे हैं, जुड़े हुए हमसे, उन सब से ये रिक्वेस्ट करूंगा कि वो कुछ भी चीज़ अगर आपको नज़र आती है जो आपको लगता है, आप ये मत सोचिए कि ड्रीम 2047 महज एक साइंस की ही, सिर्फ साइंस के उन तथ्यों के बारे में ही आर्टिकल छापती है, वो कुछ ऐसा जो आपके आसपास साइंस के से जुड़ा कुछ हो, ऐसा जो आसपास आपके अंदर एक रैशनल को जगाता हो उसको बताएं और हम सब मिलके उसको देख के, पढ़ के उसको छापने की पूरी कोशिश करेंगे। ऐसा हमारा मन है और हमारी कोशिश भी ये रहती है कि हम इसको किस तरह से पॉपुलराइज करें। पब्लिकेशंस का एक बड़ा इतिहास विज्ञान प्रसार में रहा है और जगह भी रहा है। निस्केयर की विज्ञान प्रसार, विज्ञान प्रगति और साइंस रिपोर्टर, माफ कीजिएगा चूंकि मेरी जर्नी विप्रा से विप्रा तक थी, विज्ञान प्रगति से विज्ञान प्रसार तक है, इसलिए अक्सर विज्ञान प्रगति और विज्ञान प्रसार जो है वो एट द बैक ऑफ द माइंड बराबर रहते हैं। लिहाजा कोशिश है कि ड्रीम को भी हम विज्ञान प्रगति के उस लेवल तक ले जा सकें जहाँ वो एक वक्त पे करीब 1,00,000 से ऊपर छपा करती थी और 1,00,000 से ज्यादा रीडर्स उसको पढ़ा करते थे, पसंद करते थे। और आलम यह था उस वक्त कि पहले पोस्ट कार्ड्स में हमारे पास लेटर्स आते थे, तो मुझे याद है मैं और मेरी जो एडिटर थी साहिबा, वो हम इसी बात पे बहस करते थे कि किसका पोस्ट कार्ड लेना है किसका नहीं लेना है। इतना लंबा ढेर अमूमन हर दूसरे तीसरे दिन हमारे ऑफिस में होता था और बाकायदा दो आदमी हमने रखे थे इस बात के लिए कि वो बैठ के एक वक्त में एक हफ्ते के अंदर उनको सॉर्ट आउट करके अगले मैगजीन में उनको ले सके। तो पॉपुलैरिटी बहुत है, पब्लिशिंग का एक अपना अहम स्थान है, एक अहम जगह है जिसको हम सब मानते हैं, महसूस करते हैं, और वो कितनी भी टेक्नोलॉजी आ जाए, अगर ऐसा होता तो अब तक सारे पब्लिशर्स जो प्रिंट पब्लिशिंग करते हैं वो अब तक बिल्कुल दुकानें बंद कर चुके होते, पर आज भी वो चल रहे हैं और बड़ा कर रहे हैं। और एक नए तरीके से हुआ था, आपको ये याद, एक छोटा सा एग्जाम्पल दूंगा चलते चलते, कि जब फिल्में इलेक्ट्रॉनिक हो गई, जब म्यूजिक कॉपी होने लगा, पायरेसी होने लगी, तो हमने सोचा था कि म्यूजिक इंडस्ट्री बंद हो जाएगी, पर आज आलम यह है कि म्यूजिक इंडस्ट्री जिस लेवल पे थी, जो लेवल का रेवेन्यू उस वक्त होता था, आज से कई गुना ज्यादा आज म्यूजिक इंडस्ट्री पैसा कमाती है। वो कैसे कमाती है? उसी तर्ज पे
उस राइट्स एंड परमिशंस के मैनेजमेंट के तर्ज पे बिजनेस इसका ग्रो होगा और पब्लिशिंग भी उसी रास्ते पे एक और एंटरटेनमेंट के तरीके का जो जॉनर है उसी की तरह इंडस्ट्री भी आगे बढ़ेगी। तो ये कहना बिल्कुल गलत है कि प्रिंट था और हो गया, ऐसा नहीं है, आगे बढ़ेगा और अगर होता तो अब तक खत्म हो चुका होता। बिल्कुल, और जो हमने साइंटिफिक टेम्बर की बात की, अगर हम थोड़ा सा और अपने डिस्कशन में पहले आए जहाँ से हमने शुरुआत की थी इस डिस्कशन की, और जो आज का मुद्दा भी है साइंटिफिक टेम्बर, जो आपने बताया कि जो हमारे संविधान में बहुत स्पष्ट तौर पर फंडामेंटल ड्यूटीज में आर्टिकल 51AH में दिखाया कि इट इज फंडामेंटल ड्यूटी ऑफ एवरी इंडियन सिटीजन टू इनकल्केट साइंटिफिक टेम्बर, ह्यूमनिज्म इन स्पिरिट ऑफ इंक्वायरी एंड रिफॉर्म। तो जो साइंटिफिक टेम्पर को अपनाने की बात, उसके इनकल्केशन की बात हमारे संविधान में लिखी है, जिसके लिए विज्ञान प्रसार काम कर रहा है और देश के लगभग सभी नागरिकों तक, हर एज ग्रुप तक पहुंचने का प्रयास कर रहा है। तो उस दिशा में जो फिल्में, हमने फिल्मों की बात की, फिल्म फेस्टिवल्स की बात की, OTT चैनल की बात की, जो हम आम आदमी तक पहुंच रहे हैं, फिल्म मेकर्स तक पहुंच रहे हैं, साइंटिस्ट को उसमें शामिल कर रहे हैं, उसके अलावा पब्लिकेशंस की बात की, और साथ में अब हम हमारा जो एक और प्रोग्राम है जो साइंटिफिक टेम्पर बच्चों में प्रमोट कर रहा है, विद्यार्थी विज्ञान मंथन, या अवसर प्रोग्राम है जो रिसर्च स्कॉलर्स हैं जो विज्ञान के शोध कर रहे हैं, उनके शोध को आम भाषा में आम आदमी तक वो कैसे पहुंचाएं उसकी ट्रेनिंग देता है। तो अवसर प्रोग्राम और विद्यार्थी विज्ञान मंथन प्रोग्राम, और एक और आम आदमी से जुड़ा वेब पोर्टल है जो देश का एक बड़ा पोर्टल है, साइंस टेक्नोलॉजी इनोवेशन पोर्टल, उसके बारे में भी हम संक्षेप में आपसे जानना चाहेंगे क्योंकि एक बहुत बड़ा ऑडियंस वो डील कर रहा है। हम सब ने बच्चों ने देखा है कि एक साइंस ओलंपियाड्स होते हैं और ये बाहर से ऑर्गेनाइज होते हैं, इंटरनेशनल ओलंपियाड्स होते हैं, तो हमारे देश के बच्चों के अंदर ये लोगों को बताने के लिए कि हमारे देश के अंदर साइंस आज से नहीं, कई सालों से है और कई तमाम डेवलपमेंट्स हमारे साइंटिस्ट और उन्होंने कई उम्दा रिसर्च की और कई लोगों से पहले करी, तो इन सब बातों को लोगों तक पहुंचाने के लिए, उनके अंदर एक जागरूकता पैदा करने के लिए ज़रूरी था कि कैसा साइंस कॉम्पिटिशन स्टार्ट हो, और इसको विज्ञान भारती और विज्ञान प्रसार ने मिलकर शुरू किया आज से गुज़श्ता 4 साल पहले। अब इसका 4th साल का कल आगाज हुआ है, उसका लॉन्च किया गया है 2021 के लिए, जिसे मंत्री जी ने, डॉक्टर हर्षवर्धन जी ने कल उसे लॉन्च किया था। तो मुझे एक और इस बात का फख्र है कि विज्ञान प्रसार विज्ञान भारती के साथ मिलकर इस प्रोग्राम को करता है, जिसके अंदर हर साल एक बढ़ोतरी हो रही है और अब हम करीब 90,000 से ज़्यादा स्कूलों के अंदर पहुँच चुके हैं इसको लेके। उम्मीद है आने वाले साल में हम का ये संख्या, जो नंबर्स हैं, उनको 1.5 लाख तक लेके जाएंगे। तो ये तो थी बात VVM की। इसी तरह से DST का, डिपार्टमेंट ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी का, उन सभी साइंस के रिसर्च स्कॉलर्स और पोस्ट डॉक्टरल फेलोज के लिए एक प्रोग्राम है जिसके अंदर अच्छी राशि दी जाती है एज एन अवार्ड, फर्स्ट प्राइज, सेकेंड प्राइज, थर्ड प्राइज, 1-1.5 लाख के प्राइजेस, 1.5 लाख के प्राइजेस हैं, प्लस उसके अंदर कॉन्सोलेशन के करीब 10,000 रुपए के 100 प्राइजेस हैं, और इसके अंदर तमाम अवसर का मतलब है AWSAR, ऑगमेंटिंग राइटिंग स्किल्स इन साइंस, आर्टिकुलेटिंग साइंस, ये प्रोग्राम का नाम है। इसके अंदर साइंस के रिसर्च स्कॉलर्स जो हैं वो अपना जो रिसर्च का टॉपिक है उसको एक अच्छे से आर्टिकल के अंदर, एक आम आदमी के समझने वाले आर्टिकल के अंदर, बाकायदा ग्राफिक्स के साथ इस कॉम्पिटिशन के अंदर पेश करते हैं, और फिर उनको सब्जेक्ट मैटर एक्सपर्ट्स उनको वेट करते हैं, उनको तैयार करते हैं, और फिर एक फाइनल कॉम्पिटिशन फिनाले के जरिए वो फाइनलिस्ट तय किए जाते हैं, और हर साल February 28 जो नेशनल साइंस डे मनाया जाता है उसके अंदर उनको अवार्ड दिया जाता है। कोशिश ये रहती है कि उसके अंदर राष्ट्रपति आएँ और उनको प्राइज दें। इस साल भी ऐसा ही हुआ था, प्रोफेसर रामनाथ कोविंद आए, उन्होंने तमाम लोगों को अवार्ड्स दिए थे। तो ये तो थी बात हमारी अवसर की और VVM की। इसके अलावा हम लगातार बच्चों के साथ विज्ञान प्रसार भी बहुत सारी कोशिशें करता रहता है, और हमारा CBSE, जवाहर नवोदय विद्यालय, केंद्रीय विद्यालय संगठन, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ ओपन स्कूलिंग, इन सब के साथ पूरी साथ में मिलके करते हैं, और विज्ञान प्रसार नेटवर्क क्लब्स, विपनेट क्लब्स करके करीब 2,500 स्कूलों की क्लब की एक श्रृंखला, एक नेटवर्क पूरे देश में फैली हुई है जिसके अंदर तमाम प्रोग्राम्स हम टाइम टू टाइम करते हैं। तो ये साथ में सिर्फ हम बच्चों के लिए ही नहीं, और अब हम कॉलेज गोइंग हायर एजुकेशन के स्कूल के लिए भी ये तमाम काम करते हैं।
तो ये सब चीजें हम कॉम्पिटिशंस के जरिए, मीडिया के जरिए, और खासकर हमारी कोशिश ये रहती है कि हम इतना ही रेडियो में भी करें। रेडियो में भी पिछले कई सालों से हम काम कर रहे हैं, 18 भाषाओं के अंदर हम रेडियो के अंदर अपने प्रोग्राम्स को करते हैं। हर साल एक सीरीज लेते हैं, एक टॉपिक लेते हैं। गुज़िश्ता साल में हमने क्लाइमेट चेंज पे एक टॉपिक लिया था, उसका नाम रखा था अंग्रेजी में विस्पर्स ऑफ द विंड और हिंदी में उसका नाम था बदलती फिजाएं। इसी तरह से हमने तमाम प्रोग्राम लगातार किए आकाशवाणी के साथ, देश के तमाम ऑल इंडिया रेडियो स्टेशन पे ये प्रोग्राम होते हैं, जिससे कि जो आपका सवाल था कि भाषा में लोगों तक कैसे जुड़े, तो ये हम बखूबी एक ही समय, एक ही वक्त पे, एक ही चैनल्स के थ्रू हम ये कर पाते हैं। और विज्ञान प्रसार का जो स्लोगन है, थिंक साइंटिफिकली एक्ट साइंटिफिकली, और साइंटिफिक टेंपर के इनकल्केशन के लिए, उसके प्रमोशन के लिए विज्ञान प्रसार काम कर रहा है। नेशनल एजेंडा जो देश का है उसके साथ काम कर रहा है, और जो देश की नेशनल साइंस पॉलिसी है, जो साइंस टेक्नोलॉजी इनोवेशन पॉलिसी है, उसके लिए उसको समर्थन करता है, जिसमें साइंटिफिक टेंपर की बात की गई है। तो जो वैज्ञानिक प्रवृत्ति है, वैज्ञानिक जो सोच है, साइंटिफिक टेंपरामेंट है, उसके एस्टेब्लिशमेंट के लिए हम बात करें, जो बहुत सारे तमाम प्रोग्राम्स हो रहे हैं, कैपेसिटी बिल्डिंग प्रोग्राम्स हो रहे हैं, कार्यशालाएं हो रही हैं, साइंटिफिक टेंपर की जो बात है सर, जब साइंस का लिटरेचर व्यक्ति पढ़ता है, उसका अपने अपनी भाषा में जब वो साइंस की बात को पढ़ता है, तो उसकी वैज्ञानिक जो सोच है वो प्रबल होती है, और जब विज्ञान की सोच उसकी बढ़ती है, तो उसकी शायद डिसीजन मेकिंग जो है वो काम करती है, और वो सही गलत का जो निर्णय है वो एक इन्फॉर्म्ड डिसीजन मेकिंग के रूप में सामने आता है, यानी सूचना पर आधारित निर्णय लेने की क्षमता उसमें आती है। और जब वो ये निर्णय लेने लगता है, तो शायद उसका बिहेवियर चेंज होता है, उसमें कुछ स्किल डेवलप होते हैं, और वो सही दिशा में अपनी लाइफ को, अपनी समृद्धि की ओर बढ़ पाता है। तो उसके लिए बहुत आवश्यक है जो हमारा एजुकेशन सिस्टम है, जो एक हमारी एजुकेशन पॉलिसी अभी अभी बनी है 2 दिन पहले, जिसका पूरे देश में, दुनिया में ये मीडिया ने जिसको दिखाया, उस एजुकेशन पॉलिसी में भी एक स्किल ओरिएंटेड शिक्षा की बात की गई है, एक साइंटिफिक टेंपर उसमें दिखाई दे रहा है, एक साइंटिफिक टेंपरमेंट की बात की गई है। उसके विषय में हम आपसे जानना चाहेंगे, जो देश में एजुकेशन है अब जो नई पॉलिसी आई है निकल के, उसमें कितना बच्चों को, जो हम बात करते हैं संविधान में साइंटिफिक टेंपर के प्राथमिकता देने की, वो अब हमें और ज्यादा उसमें समर्थन मिलेगा। देखिए, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी अपने आप में एक लंबे अरसे के बाद आई, और चेंज इज कांस्टेंट, जैसा हम सब सुनते हैं, हम सब जानते हैं, और ये बहुत ज़रूरी है कि एक बदलाव जब तक नहीं आता है, तो पानी ठहरा रहता है, तो उसके अंदर सड़न होने लगती है, बदबू आने लगती है, और उसके साथ वक्त के साथ उसको बदलना बहुत ज़रूरी है, खासकर तब जब टेक्नोलॉजी, साइंस टेक्नोलॉजी, तमाम चीज़ें इतनी तेज़ी से आगे बढ़ गई हैं, और उनका मीडिया ऑफ इंस्ट्रक्शन, मीडिया ऑफ ट्रेनिंग, अंडरस्टैंडिंग, नॉलेज, कम्युनिकेशन के अंदर पूरा दखल है, तो लिहाजा ये इम्पॉर्टेंट था कि ये बढ़े। तो ये एक चेंज कैसा भी हो, कैसा हो, वो हमेशा एक बदलाव की तरफ होता है, और एक जब तक बदलाव नहीं होता है, तब तक आप उसके अंदर नई चीज़ नहीं समझ सकते हैं, नई चीज़ को नहीं एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं, और एक्सपेरिमेंट जब तक आप नहीं करते हैं, तो आपके अंदर वो साइंटिफिक टेंपर और तमाम रैशनल की बात ख़त्म हो जाती है। लिहाजा ये एक ऐसा स्टेप है जिसे मैं समझता हूँ और हम सब मानते हैं कि बहुत निहायत ही ज़रूरी था, और उसके अंदर जिस तरह से इस न्यू एजुकेशन पॉलिसी के अंदर लैंग्वेज पे जोर दिया गया है कि मादरी ज़ुबान के अंदर जितने हम एजुकेशन करें, हमने तमाम वो सारी कंट्रीज देखी हैं, यूरोप की और साउथ ईस्ट एशिया की और चाइना की, जहाँ पर पूरी कोशिश होती है कि उनका जो मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन है वो उनकी मादरी ज़बान में हो, और वो मादरी ज़बान में जब इंस्ट्रक्शन होता है, तो आम आदमी, टीचर भी उसको अच्छे से पढ़ा पाता है, समझा पाता है, और उसको आगे ले चल पाता है, और बच्चे के अंदर जो समझने की ताकत है वो तेज़ और ज़्यादा बेहतर होती है। तो हम सब इसीलिए हमने जो ये प्रयास किया विज्ञान प्रसार में और तमाम जगहों पर, कि हम जिसकी जो भाषा है उस भाषा में उसको कम्युनिकेट करें, उसमें उसको लिख दें। कम्युनिकेशन का पहला सिद्धांत यही है कि आप उस आदमी से बात कर रहे हैं जिससे आप संवाद कर रहे हैं, द वन विद होम यू आर यू नो गेटिंग इनटू अ डायलॉग, यू शुड बी स्पीकिंग हिज और ओन हर लैंग्वेज, समथिंग दैट ही कैन अंडरस्टैंड, ही कैन टेक इट फॉरवर्ड। सो साइंस, न्यू एजुकेशन पॉलिसी के अंदर साइंस एंड टेक्नोलॉजी को एक अहमियत दी गई है, एक लैंग्वेज को अहमियत दी गई है, और वो
फॉर्चुनेटली, और बहुत अच्छा है कि वो हमारे मैंडेट से बहुत मेल खाती है और हमें उम्मीद है कि हम उस पॉलिसी के साथ उसके जो ऑब्जेक्टिव हैं उसको मीट करने में हम देश के निर्माण में अपना पूरा सहयोग दे सकेंगे। मुझे याद आ रहा है सर, जो प्रोफेसर यशपाल भी उन्होंने जो शुरू से एजुकेशन पॉलिसी पे काम किया, बस के बोझ पे पढ़ने पर वो काम करते थे, और वो ये भी कहा करते थे जो विषयों के बीच में हमने दीवारें खड़ी कर रखी हैं उसको तोड़ने की जरूरत है, और वो हमें इस पॉलिसी में टूटता हुआ दिखाई दे रहा है। अब कोई भी साइंस या टेक्नोलॉजी पढ़ने वाला व्यक्ति म्यूजिक भी पढ़ पाएगा, इतिहास भी पढ़ पाएगा, और इतिहास पढ़ने वाला व्यक्ति गणित या अंग्रेजी भी पढ़ पाएगा। तो बहुत सारे जो हमने दीवारें खड़ी कर रखी थी वो हमें टूटती दिखाई दे रही है, और कहीं ना कहीं ये चीज जो हमारा देश का मिजाज है, जो एजुकेशन के और बेहतर हम कर पाएंगे ऐसा हमें पूरी उम्मीद दिखाई देती है। एक और चीज सर, जो पब्लिक परसेप्शन है साइंटिफिक टेंपर का कि ये जो साइंस है वो केवल साइंटिस्ट के लिए है, बहुत सारे साइंटिस्ट भी ये समझते हैं कि ये साइंटिस्ट जो है हम लैब में काम करते हैं और हमारा काम केवल अपनी प्रयोगशाला तक है, और हम केवल रिसर्च पेपर लिखें और सेमिनार्स में जाएं, ये हमारा काम है। तो यहाँ पर जो साइंटिस्ट का जो परसेप्शन है साइंस कम्युनिकेशन को लेके, और एक आम जनता का परसेप्शन है साइंस को लेके, उसको बदलने में विज्ञान प्रसार बहुत बड़ी भूमिका निभा रहा है। और यहाँ पर मैं आपसे जानना चाहूंगा कि जो परसेप्शन में अब और हमें ज्यादा चेंज लाने की जरूरत है, ताकि हमारे जो मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं वो भी ये समझ पाए कि जो साइंस है वो कोई सॉफ्ट न्यूज नहीं होती है। जब साइंस कांग्रेस होती है या साइंस फिल्म फेस्टिवल होता है तो वो केवल पांचवें पन्ने की या आखिरी पन्ने की फीचर नहीं होता या अंदर की दो लाइन की न्यूज नहीं होती, वो हेडलाइन भी होती है। तो यहाँ पर साइंस को एक हार्ड न्यूज के फॉर्म में और एक समझने लायक एक आम आदमी से जोड़ने के लिए जो एक परसेप्शन को बदलने की जरूरत है, वो चाहे मीडिया हो, चाहे आम आदमी हो, चाहे साइंटिस्ट हो, उसके लिए मैं सर चाहूंगा कि जो पॉलिसी बनाने की जरूरत है वो क्या होगी और उस दिशा में क्या काम किया जाना चाहिए। Right. I think it's very important with regards to science communication. Hardcore research, of course, has been the first and the foremost need of any country, any nation, and particularly for decision makers and policy makers. Science and technology news outreach is an important aspect as well. There's a lot of impetus that has been laid on how science communication should be brought to the forefront. Lot of thoughts and actions are now being put into place. The lot of people who have benefited from it and have hogged the limelight in past few years has become very visible. Names like news editors, news people in news have been there. Rajendra Prabhu, whom we lost very recently, was a great science communicator. We had a number of other people who, Professor Yashpal himself was a great science communicator. The new generation, what I would say of my generation, has also produced a number of such writers as well. Science magazines like Science Reporter and their editors have played an important role. Late Dilip Salviji was one of the most prominent science writers who has contributed with the help of number of books which actually lay the foundation of guides to a lot of people. And I would suggest one such book that Vigyan Prasar has published by which was written by him, and was flipping through the pages, and it was a book that was written in 1993-94, but still holds good because the tenets and the parameter of the entire science communication is ever expanding, is what he had said. And anybody who reads it finds it very interesting. So there is immense potential, there is immense scope that we have all discussed about how science communication and popularization, and the most important is we need people, we need volunteers to take it forward to places and to at remote areas so that this can be done. We are in discussion with the National Mission of Clean Ganga on working together with them to create scientific awareness in the entire Ganga Basin. So when you talk about the Ganga Basin, it talks about all those 30-40 tributaries of Ganga, all those people who live at least in about 200 kilometers away from Ganga but are still affected. And so this is one small example which tells us that there's a great need for all of this to be done. And as rightly said, there's a lot that still needs
to be done, and there's great, tremendous potential, I must say, lies in the region, and in the particularly in the area that you have done your master's in, which was a unique course, a course in natural sciences, I must say that, and which was this was one of the first courses that was focused on science and technology communication. So it's important for all of us to recognize and bring up and re-liven those courses so that avenues are open and we do not get focused and get trapped in the so-called definitions of what natural sciences are. So natural sciences, the scope has grown up. Similarly, we need to emphasize, and this all can be done only by examples like you, examples like people who work in Vigyan Prasar, who work in various science councils, who work in different media houses to work relentlessly. Now, National Geographic, BBC Earth, Discoveries of the World, they have grown, they have taken a number of years to get to this level, right? So if we start now, we'll at least take 5-10 years to get to that level. And I guess this is a time when we will be developing new courses and an awareness about a new scope of employment and career growth in this area. So I guess it was a wonderful discussion. And I think for the set of questions that he had put forth, जो तमाम सवाल आपने किए बहुत लाजमी और बहुत अहम थे और मुझे उम्मीद है कि जिन्होंने आपका हमारा ये डायलॉग आज सुना उनको बहुत सारी चीज़ों से वो वाकिफ हुए होंगे और उनको हमारे ही नहीं बल्कि बाकी और देश में जितने भी बहुत सारे कोशिशात हो रही हैं उनसे उनको हम वाकिफ कर पाए और मेरी तरफ से खासकर रिजवान साहब को और तमाम उस टीम को जिसने इसको आज मुकम्मल किया हमको ये मौका मिला हम बहुत खुशकिस्मत समझते हैं अपने आप को हमारी बात इतने लोगों तक पहुंची और इससे बढ़िया कोई और साधन नहीं हो सकता और निवेश जी खासकर आपको बहुत बहुत शुक्रिया इस बात का कि आपने इस कॉन्वर्सेशन को इतना लाइव रखा और तमाम अहम मुद्दों पे आप लाइट डाल सके ओवर टू यू निवेश जी थैंक यू सर और मुझे लगता है कि हम इस डिस्कशन को समाप्त करें उससे पहले एक दो बातें जो मेरे जहन में आ रही हैं कि जो साइंस को हम जब कम्युनिकेट करते हैं तो ये हमको अपने जहन में रखना है कि जो साइंस का जो कंटेंट है वो ज़रूर हम उसको वेट करें एक साइंटिस्ट एक रिसर्च पेपर से उसको देखें पढ़ें समझें और फिर उसमें हम जो अपना जो एक स्टोरी टेलिंग एस्पेक्ट है एक साइंस रिपोर्टिंग जिस तरह से होनी चाहिए कि आदमी को जो 5 W's हैं और 1 H हैं उस तरीके से हम उसको प्रस्तुत करें पेश करें क्योंकि अल्टीमेटली हमको कुछ भी हम जो साइंस कम्युनिकेट करते हैं उसमें हमें साइंटिफिक टेंपर लोगों का जो है वो आगे बढ़ाना है। मैं छोटा सा यहाँ पर 30 सेकंड में अगर रिजवान साहब आपकी इजाजत दें तो मैं 1993 का मुझे लातूर का भूकंप याद आता है जब अखबार में छपा था कि गरीबों का फ्रिज तबाह हो गया तब हजारों लाखों जो घड़े थे जो कुम्हार घड़े बनाता है पॉटर वो घड़े टूट गए थे तो मनसुख भाई प्रजापति जो एक कुम्हार थे जो किसानी का काम करते थे जो कम पढ़े लिखे थे गरीब परिवार से ताल्लुक रखते थे उनके मन में ये एक साइंटिफिक टेंपर पनपा कि क्यों नहीं मैं गरीबों के लिए फ्रिज बनाऊं तो उन्होंने टेराकोटा की मिट्टी से एक फ्रिज बनाया जो बगैर बिजली के चलता है और उसमें उसकी दीवार हॉलो है जिसमें वो पानी भरते हैं और वो फ्रिज में आपका खाना फल कम से कम 3 से 5 दिन खराब नहीं होते पानी भी ठंडा हो जाता है। तो मैं मनसुख भाई प्रजापति का यहाँ पर उदाहरण इसलिए दे रहा हूँ जिन्होंने एक आम इनोवेशन एक आम आदमी का इनोवेशन किया और उस खबर से उन्होंने वो साइंटिफिक टेंपर अपने मन में पैदा किया और ये करके दिखाया और आज मनसुख भाई प्रजापति मैं जो कहूँगा जो मुहावरा है फर्श से अर्श पर ये मुहावरा चरितार्थ कर चुके हैं और उनका वो टेराकोटा का बनाया हुआ फ्रिज आज करोड़ों रुपए की इंडस्ट्री बन चुका है वो छोटा सा स्टार्टअप आज करोड़ों रुपए की इंडस्ट्री बन चुका है और न केवल टेराकोटा का वो फ्रिज बल्कि प्रेशर कुकर तवा और तमाम तरीके का उन्होंने उसके एप्लीकेशंस दिए हैं। तो मुझे लगता है कि वो साइंटिफिक टेंपर का जज्बा हमारे रिपोर्टर्स में राइटर्स में कम्युनिकेटर्स में एंकर्स में साइंटिस्ट में लेखकों में आपके मीडिया फैकल्टी में होना चाहिए तभी हम शायद अपनी बात को अच्छे तरीके से उस साइंस को कम्युनिकेट कर पाए। बिल्कुल
Thank you. Thank you so much. And such a enlightening session, very animated session, and such a fruitful session it was. And thank you for, thank you so much, you know, for this wonderful talk today. Not only audience ko enlight kiya aap logon ne, balki mujhe bhi bahut sare level pe enlightenment mila aaj aapki discussion se. Kyunki mujhe nahi pata tha itna sara kaam science communication mein India mein ho raha hai aur itni sari opportunities maujood hain. It was really wonderful session today. Because now we have crossed almost, you know, 1 hour, 1 hour 20 minutes का marathon session already हो चुका है. So कुछ questions मैं जरूर लूँगा audience के. Audience ने बहुत सारे messages भेजे हैं, questions भेजे हैं. So we'll quickly begin with the question answer sessions now. So कुछ तो appreciation message हैं. Such Atha, she's a, you know, regular viewer of our program. She says good morning to both of you, and she's a mass communication journalism faculty from MS College Hyderabad. Sujata says good morning to both of you, and she follow both of you on through Vigyan Prasar and the programs of the Vigyan Prasar. Now the first question comes from Dr. Ritu Bala. She says science learning ko thoda joyful banaya jaye. Kaise bana sakte hain sir? Nimish ji, aap bolenge? Aap bolenge. को जॉयफुल बनाने के बहुत सारे तरीके हैं. हमने हमेशा कोशिश ये की है कि एक्सपेरिमेंट सिर्फ किताबों तक लिमिटेड ना रहें, और ना सिर्फ लैब्स में उन इक्विपमेंट्स और एपरेटस तक सीमित रहें जहां वो पहले होते रहें. लिहाजा ये ज़रूरी है कि हैंड्स ऑन एक्सपेरिमेंट्स, जैसे आजकल एक नया टर्म है DIY, डू इट योरसेल्फ, वो डू इट योरसेल्फ के किट्स के ज़रिए हम उसको लोगों तक पहुंचाएं, लोगों टीचर्स कॉलेजेस में उसको करें. और हर साल गर्मियों की छुट्टियों के अंदर एक छोटा सा प्रोग्राम हम करते हैं साइंस के स्कूल के बच्चों के लिए और खासकर टीचर्स के लिए, जहां वो आके हैंड्स ऑन करीब 1.25 महीने वो हमारे साथ जुड़ते हैं और तमाम उन सारी किट्स को, जो करीब 2 दर्जन से ज़्यादा DIY किट्स हैं, उन पर काम करते हैं. रही बात टीचिंग की, आजकल टीचिंग एड्स बदल गई हैं न्यू नॉर्मल के अंदर. मेरी श्रीमती जी खुद जो टीचर हैं, वो जो अब तक ब्लैक बोर्ड पे सारी ताउम्र उन्होंने ब्लैक बोर्ड पे पढ़ाया, उन्हें मैं रोज नए इनोवेटिव तरीके से पढ़ाने के तरीके ढूंढते हुए नजर आता हूँ. एक रोज देखा मैंने कि वो एक शीशे के कहीं टेबल से शीशा उठाया उन्होंने. मैंने कहा ये क्या कर रही हैं? बोले नहीं, मुझे कुछ पढ़ाना है. तो बता रहा था तो वो गलती से शीशे से उनका हाथ भी कट गया, मगर चूंकि उनका जज्बा इतना प्रबल था कि उन्होंने शीशे 2 किताबों पे लगाए, ऊपर से उन्होंने उस पर अपना फोन रखा, उसके नीचे उन्होंने अपनी नोटबुक रखी और उस पर से पढ़ाया, उस फोन को लैपटॉप से जोड़ा. तो मैंने कहा ये आइडिया तुमको कहाँ से आया? तो बोले ये सब साइंस से सीखा है, सब इनोवेशन से सीखा है. नेसेसिटी इज द मदर ऑफ इन्वेंशन. फिर उन्होंने मुझे कुछ वीडियोज दिखाए, लोगों ने धागे से फोन टांग रखे हैं और पढ़ा रहे हैं. तो अब उसके अंदर बहुत सारे लोगों ने बहुत एक्सपेरिमेंट्स किए हैं. प्रोफेसर HC वर्मा IIT कानपुर से, वो इस एरिया के अंदर बहुत बड़ा नाम है. उन्होंने तमाम तजुर्बात किए हैं इसके अंदर और नए तरीके से लोगों के अंदर साइंस टीचिंग को इनोवेट किया है. हम कोशिश कर रहे हैं कि उन सब आइडियाज़ को मिलाकर, निमिष जी से मेरी गुजारिश भी है और तमाम आप सब जितने साइंसदान, उनसे गुजारिश है कि अपने अपने एक्सपीरियंसेस लिखें, ताकि हम साइंस एजुकेशन को और इंटरेस्टिंग बनाने के लिए क्या क्या तरीके हो सकते हैं. हम जितने मीडिया के तरीके हैं वो तो है ही, उसके अलावा किस तरह से प्रैक्टिकली उनको लोगों को करके दिखा सकें. मुझे याद है जामिया में मैं पढ़ता था, मेरा मादरे तालीमी इदारा जामिया रहा है. तो MSc के दौरान मेरे एक क्लास फेलो थे जिनका हर टीचर से एक सवाल होता था कि भाई आप सब इसका फिजिकल इंटरप्रिटेशन बताएं. तो रिजवान साहब, आप डॉक्टर जाहिद हुसैन खान को तो अच्छे से जानते हैं, मेरे उस्ताद रहे, लेजर पढ़ाते थे. तो उनसे कहा कि आप इसका फिजिकल इंटरप्रिटेशन बताइए. तो वो थोड़े से आजिज आ गए, बोले ठीक है मैं कल लेजर लेके आता हूँ और तुम्हारे ऊपर लगाता हूँ, फिर उसके बाद क्या होगा उसकी जिम्मेदारी मेरी नहीं. तो ये तो था लाइटर साइड इसका. बट डॉक्टर रितु बाला साहब, आपका ये सवाल बहुत लाजमी है और इसके अंदर तमाम कोशिशों को इकट्ठा करने के लिए हम कोशिश कर रहे हैं कि ऐसी किताब निकालें जिसके अंदर हाउ टू मेक साइंस इंटरेस्टिंग बाय न्यू टीचिंग एड्स इज व्हाट वी आर ट्राइंग टू डू. आपके अंदर कोई थॉट्स हो तो प्लीज भेजें, उसको जोड़ेंगे. और हम नई विज्ञान प्रसार की वेबसाइट के अंदर ब्लॉग्स लिखते हैं,
उसके अंदर हम एक ब्लॉग की श्रृंखला शुरू कर रहे हैं ऑन इंटरेस्टिंग वेज टू टीच साइंस। तो अगर उसके अंदर आप कंट्रीब्यूट करें बहुत अच्छा रहेगा। जैसे मैंने आपको बताया किट्स हैं, ट्रेनिंग एड्स हैं, नए नए तरीके हैं जिस तरह से लोग पढ़ा रहे हैं, और उसके अंदर बाहर के बहुत सारे लेक्चर सीरीज हैं। रिचर्ड पी फेनमैन जो बहुत मशहूर है, जिन्होंने ताओ फिजिक्स लिखी थी, वो फिजिक्स जैसे सब्जेक्ट के जो निटिग्रिटीज को बड़े इंटरेस्टिंग तरीके से उन्होंने जिस तरह से पढ़ाया है उसको इम्यूलेट करके उस पर भी एक हम फिल्म बना रहे हैं, वो जल्दी आपके पास तक आएगी। तो मेरे को लगता है कि आपके जवाब को, आपके सवाल के जवाब को देने में मैंने कुछ लंबा जरूर लिया, बट कोशिश की कि उसको पूरी तरह से मतलब इसके साथ जस्टिस कर सकूं। वेरी वेल सेड। इनफैक्ट आई एम श्योर डॉक्टर बाला योर क्वेश्चन इज वेल आंसर्ड। मैं थोड़ा सा इसमें डॉक्टर नकुल ऐड करना चाहूंगा। एक बड़ी फेमस फिल्म हम सब लोगों ने देखी, थ्री इडियट आई थी, उसमें बड़ा ही एक डिफाइनिंग मोमेंट था फिल्म के अंदर, जहां आमिर खान एक लेबोरेटरी में बैठे हुए हैं, क्वेश्चन एक प्रोफेसर क्वेश्चन पूछते हैं कि मशीन की डेफिनेशन बताइए। सो उसमें एक तो बड़ी बुकिश डेफिनेशन आती है मशीन की, जाहिर है आमिर खान बड़ी सिंपल लैंग्वेज में मशीन की डेफिनेशन बताते हैं कि जो एक एक कोई भी ऐसा डिवाइस जो एक ह्यूमन एफिशिएंसी को और डबल ट्रिपल कर दे, तो बहुत ही सिंपल लफ्ज उन्होंने समझा दिया। बट प्रोफेसर वॉज नॉट सेटिस्फाइड विद द आंसर कि यही लिखोगे क्या एग्जाम में। तो हमने एक्चुअली सारे साइंस एजुकेशन को डेफिनेशन में और वो बुकिश लैंग्वेज में कैद करके रख दिया है। बट जो अच्छी चीज है, एक एक जो साइंस को, साइंस की पेडागोजी को मेरे ख्याल से चेंज करने का जरूरत है, क्योंकि मैं खुद एक साइंस का स्टूडेंट रहा हूँ, मैंने जूलॉजी में एमएससी किया, स्पेशलाइजेशन मेरा एंटमोलॉजी था। वहां जब मैं प्रोफेसर्स को देखता था तो उसमें मतलब चंद ही कुछ टीचर ऐसे थे कि जहां पे आपको वाकई मन करता था कि नहीं इन क्लास में मुझे बैठना ही है बिल्कुल कंपलसरी। वो साइंस को जिस तरीके से पढ़ाते थे कि एक एक स्टोरी की तरह, जैसे साइंस आपके इर्द गिर्द कहीं पे है और स्टोरी फॉर्मेट में आपको पूरी साइंस का एक लेक्चर बयान करते थे, वो नॉलेज मेरे साथ आज भी है। वो सारी डेफिनेशंस भी वो एक्सपेरिमेंट में मैं आज भी कन्वे कर सकता हूँ। और एक जगह वो टीचर थे कि वो खाली मोनोलॉग होता था, शायद वो टीचर अपने आप को ही पढ़ा रहे होते थे, स्टूडेंट से कोई कम्युनिकेशन होता था होता ही नहीं था बिल्कुल भी। तो कम्युनिकेशन विज्ञान प्रसार का आई थिंक एक बहुत ही इम्पोर्टेंट पूरा एक एक स्केलेटन है जो विज्ञान प्रसार उसको लेके चल रहा है, जहाँ पे काम होना बहुत जरूरी है। आपने डॉक्टर बाला से सजेशंस मांगे, मैं भी थोड़ा सा एक सजेशन आपको प्रपोज करना चाहूंगा। आई थिंक अगर साइंस पेडागोजी के ऊपर एक नेशनल मुहिम विज्ञान प्रसार शुरू करे, जहाँ पे जैसे आमिर खान का जो एक्सपेरिमेंट और टीचिंग मॉडल था, अगर वो मॉडल आप नेशनल लेवल पे इन्वाइट करें डिफरेंट यूनिवर्सिटी और कॉलेजेस से, कि एक पेडागोजी को, साइंस पेडागोजी को डिफरेंट तरीके से एक साइंस टीचर कैसे दिखता है, मे बी एक नेशनल कॉम्पिटिशन जहाँ पे टीचर अपना लेक्चर एक प्रोड्यूस कर रहे हैं, वो आपको भेजते हैं ऑडियो विजुअल लेक्चर, देखिए हमने एक साइंस के लेक्चर को ऐसे पढ़ाया आसान लफ्जों में आसान जबान में, मे बी यू कैन सॉर्ट ऑफ डिक्लेयर ए बेस्ट टीचर इन साइंस पेडागोजी एनुअली, समथिंग लाइक दैट। रिजवान साहब, मैं यहाँ पे आपको बीच में रोकूंगा, ये हम कर चुके हैं पिछले 3 सालों में, हमने इसको एक पायलट लेवल पे किया था पश्चिम बंगाल के करीब 7 जिलों में। उसके बाद हमने अगले साल 2018-19 में इसको पूरे देश में अलग अलग डिस्ट्रिक्ट में किया, और फिर उसको नेशनल लेवल पर भी हम उन टीचर्स को लेके आए, जिसमें शॉर्ट फिल्म मेकिंग कॉम्पिटिशन भी था, जिसमें डॉक्यूमेंट्री फिल्मों को अपनी पढ़ाई में कैसे शामिल करें और कैसे उनके जरिए आप एक लेक्चर बनाए, एक पेडागॉजी बनाए, उस पर भी हमने काम किया, और ये बहुत अच्छा सुझाव है जिस पर हम आगे भी अमल करेंगे। आई थिंक वी डॉक्टर बाला ने बड़ा ही अच्छा सवाल पूछा, और इसके सवाल के ऊपर जो डॉक्टर नकुल के आउटपुट आए उसमें, और फर्दर उन्होंने आउटपुट पूछे ऑडियंस से भी, आई एम श्योर यू नो यू आर गोइंग टू गेट यू नो मोर इनपुट ऑन दिस पर्टिकुलर एस्पेक्ट। एक धनंजय चोपड़ा साहब है, डिस्कशन सुनने के बाद बोलते हैं बहुत ही बेहतरीन पहल, राजीव अग्रवाल साहब वेलकम करते हैं आपको ये बेहतरीन टॉक के लिए आज के लिए, रितु बालाजी ने अप्रिशिएट किया आपका आंसर, then we have further questions from मुईश शम साहब ने वो जो मजरू सुल्तानपुरी का शेर था उसमें एक सेंटेंस ऐड कर दिया है, शायद पहला जो मिसरा था जानी बे मंजिल मगर लोग आते कारवां बनता गया। ऋतु बालाजी का एक और क्वेश्चन है, व्हाट्स द आइडिया ऑफ म्यूजिकल मैथमेटिक्स, सो आई थिंक वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन शी हैज। जी, इट्स अ वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन एंड आई रिकॉल माय एक्सपीरियंसेस टू आंसर एवरी क्वेश्चन, इट बिकम्स नाइसर इफ यू कैन कोरिलेट विद योर पर्सनल एक्सपीरियंसेस, लाइक द वन इन माय प्रीवियस आंसर आई रेफर टू व्हाट आई हैव लर्नड प्रैक्टिकली सीइंग माय वाइफ वर्किंग टीचिंग। सिमिलरली विद म्यूजिकल मैथमेटिक्स
I recall having worked with one of the world's largest publishers in science called Elsevier Science. And this was my second or third visit to their headquarters in Amsterdam in Netherlands. And that is where we had a conference which spoke about science and performing arts. So, particularly, all these Western music systems, if you look at them, have been constructed over, they're basically rhythm-based. And when they are rhythm-based, it becomes very simple and easier to correlate and convert them into, signals and notes, which are absolutely zero and one binary in nature. So if you recall entire music industry that has evolved over a period of time, and main chota sa example aur lunga, mujhe yaad hai ki main Thomson Press ki mein quality ka lead hota tha aur uske andar meri zireh ho gayi mere boss ke sath ki dekhiye sir bahut sari cheeze hain jahan subjectivity involved hoti hai usko aap kaise quantify karenge, to unhone kaha ki human behavior sabse abstract hota hai. जब वो क्वांटिफाई हो सकता है तो फिर बाकी चीजें क्यों नहीं हो सकती हैं. और फिर उन्होंने बहुत अच्छा एग्जांपल उस वक्त दिया था जिसने मेरे को बहुत मदद की, और वो रितु बाला जी के सवाल से जुड़ा हुआ है कि साइंस और खासकर मैथमेटिक्स के अंदर जो सीक्वेंस है, जो नंबरिंग है, एक पैटर्न जो आप क्रिएट करते हैं जिसको रिकॉग्नाइज करके अगर मशीन उसको इम्यूलेट करती है, तो उसी तरह के नोड्स और उसी तरह के जो हम सो कॉल्ड रागास की बात करते हैं उसको वो परमिएट कर सकती है, उसको निकाल सकती है. और ये जितने भी हम आज डिवाइसेस देखते हैं, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस देखते हैं, पियानोस देखते हैं, गिटार देखते हैं, जिनको आप हम इम्यूलेट करते हैं, इनका सबका बेसिस मैथमेटिकल है. इनका सबका बेसिस उस 0-1 के ऊपर है जिनके सिग्नल्स को प्रॉपरली आप कैलिब्रेट करके एक पर्टिकुलर नोड और टोन को निकालते हैं. तो साइंस और खासकर म्यूजिक और मैथमेटिक्स का तो चोली दामन का साथ है. द ओनली थिंग इज दैट वी हैव टू वर्क, वी कैन वर्क अ लॉट ऑन दिस, दिस लॉट दैट हैज ऑलरेडी बीन डन, बट विद न्यूअर टेक्नोलॉजीज, पर्टिकुलरली जहां अब हमारे पास डीप लर्निंग है, मशीन लर्निंग है, नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग है, हमारे पास RPAs हैं जिसे हम कहते हैं रोबोटिक प्रोसेस ऑटोमेशन, और खासकर इन सब चीज़ों के साथ मिलके जिसे हम आज कहते हैं स्मार्ट म्यूजिक, जहां वर्ड स्मार्ट आता है तो वहां लफ्ज आता है इंटरनेट ऑफ थिंग्स का, तो वो IoT के एप्लीकेशंस के अंदर, इंटरनेट ऑफ थिंग्स माने IoT, तो वहां मैथ्स का. तो ये हमारे देश के अंदर तो क्या है कि हम लोग नून तेल लकड़ी के चक्कर में इतने फंसे रहते हैं कि भाई पढ़ लें और नौकरी लग जाए और काम ठीक हो जाए. बाहर लोगों के पास चूंकि वहाँ आबादी कम है, अपॉर्चुनिटीज ज़्यादा हैं, लिहाजा वहाँ लोगों के पास हम ये मानते हैं, समझते हैं, और ये कटु सत्य भी है कि हम उसको एहसास करके तब हम उसके अंदर कर पाते हैं. वहाँ पैशन तो यहाँ पे भी कम नहीं है, पर यहाँ पे होता ये है कि चूंकि आप वो अपने सस्टेनेंस के लिए, तो आप अपने बहुत सारे जो ख्वाहिशें हैं, जैसे आपने 3 Idiots की बात करी, तो उसमें एक कैरेक्टर थे जिसमें वो फोटोग्राफर बनना चाहते थे, पर उनके फादर ने उनको जबरदस्ती करके वो इंजीनियर बनाया, बट वो अल्टीमेटली वो फोटोग्राफी में गए और उसमें उन्होंने महारत हासिल की. तो इसी तरह से अगर साइंस की बहुत सारे ऐसे एस्पेक्ट्स हैं जिसके अंदर आप कर सकते हैं. और सौम्या वो जो स्वामीनाथन है जो बहुत मशहूर वो हमारे बार्क के साइंटिस्ट थे, उनकी बेटी हैं और शी इज अ पद्मश्री एंड शी इज अ सीनियर साइंटिस्ट इन द इंडियन अकेडमी, इन द इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस बैंगलोर, और वो सॉरी इंडियन अकेडमी ऑफ साइंस बैंगलोर के साथ हैं वो. और वो इस बात का एक एग्जाम्पल है कि उन्होंने अपने पैशन को मरने नहीं दिया. और हमने एक इजलास किया था साइंस एंड परफॉर्मिंग आर्ट्स का 2019 के अंदर, जिसके अंदर उन्होंने बाकायदा साइंस, म्यूजिक और खासकर मैथ्स और साइंस के साथ बहुत अच्छा लेक्चर दिया है. तो रितु बाला जी, मुझे जैसे ही वो लेक्चर की कॉपी अवेलेबल है मेरे पास कहीं आर्काइव में, मैं आपके साथ साझा करूंगा और आप उसको पढ़ें, बहुत इंटरेस्टिंग है. सो बाला जी, आई थिंक दिस क्वेश्चन इज आल्सो वेल आंसर्ड. नाउ वी हैव अनदर क्वेश्चन फ्रॉम विदिशा मजूमदार. दिस क्वेश्चन इज बेसिकली रिलेटेड टू साइंस फिल्म फेस्टिवल. ही सेज वेटिंग फॉर द रीशेड्यूल ऑफ 10th नेशनल साइंस फिल्म फेस्टिवल एट त्रिपुरा. सो दिस इज टू बोथ ऑफ यू. हां, ये चूंकि उसके जो मालिक हैं, जो जिसको चलाते हैं, वो हमारे साथ हैं, तो मैं चाहूंगा निमिष जी और खासकर रिजवान भाई, जिसके अंदर आपकी भी शिरकत बराबर रहती है,
तो मैं चाहूंगा आप दोनों इसका जवाब दें। जी सर, हम अभी थोड़ा इंतजार कर रहे हैं कि ये न्यू नॉर्मल में और जरा हालात सामान्य हो जाएं और हमारा आवाही जाई शुरू हो जाए, और क्योंकि त्रिपुरा एक ऐसा डेस्टिनेशन है जो जहाँ पर ट्रेन जर्नी बहुत लंबी होती है और एक ट्रेन से ही हम आसानी से उसमें जा पाते हैं, और वो सब तैयारियां पूरी हो चुकी थी, मार्च में हमें करना था लेकिन ड्यू टू दिस अनप्रेसिडेंटेड पैंडेमिक वो हमको टालना पड़ा। तो अब हम कोशिश करेंगे कि उसको हम अगर ऑनलाइन माध्यम से कर पाए तो वो करेंगे विद इन एक दो महीने में, और नहीं तो कोशिश पूरी करेंगे कि हम उसको पूरी तरह से ऑर्गेनाइज कर पाए। हमारी खुशकिस्मती है कि प्रोफेसर रिजवान साहब हमारे साथ इस फिल्म फेस्टिवल में जुड़े हैं, तो रिजवान साहब दो चार लफ्ज आपकी तरफ से भी। थैंक यू, एब्सोल्युटली, दिस इज अ वंडरफुल ऑनर बिकॉज मेरा एक्सपीरियंस बिकॉज फिल्म फेस्टिवल में काफी रहा है, डायरेक्टर ऑफ फिल्म फेस्टिवल में गोवा फिल्म फेस्टिवल वगैरह के साथ में अटैच थे, लेकिन जब साइंस फिल्म फेस्टिवल का हमने स्केल देखा कभी सोचा नहीं था कि साइंस का फिल्म फेस्टिवल भी इतने बड़े स्केल पे हो सकता है। और मैंने पहले नेशन फिल्म फेस्टिवल अटेंड किया चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी में, उसके बाद में फॉरन सत्यजीत रे फिल्म इंस्टीट्यूट में आपका इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल, जो हमने स्केल और जो प्रोफेशनलिज्म फेस्टिवल के अंदर देखा दोनों चंडीगढ़ में भी और कोलकाता में भी, वो वाकई देखने वाला था। मतलब ये मैं समझ सकता हूँ कि साइंस फिल्म फेस्टिवल है, किसी भी फिल्म फेस्टिवल की तैयारी में कितना टाइम एनर्जी रिसोर्सेज जाता है, बिकॉज गोवा फेस्टिवल के लिए हम लोग तकरीबन एक साल की तैयारी होती है उसके लिए, और ये जो साइंस फिल्म फेस्टिवल आपका इंटरनेशनल फेस्टिवल जो कोलकाता में हुआ उसका जो स्केल था आई कैन अंडरस्टैंड किस टाइप के, और इतने प्रिसिजन के साथ में उसमें कोई किसी को किसी डेलीगेट को कोई प्रॉब्लम नहीं, किसी गेस्ट को कोई प्रॉब्लम नहीं, फिल्म सारी टाइम के हिसाब से चल रही है। फिल्म फेस्टिवल बेसिकली होता क्या है कि आपने जो शेड्यूल डिक्लेयर किया है उसमें कोई कोरिजेंडम इशू ना करें, आप जो आपने डिक्लेयर किया है उसी हिसाब से उसी वेन्यू पे उसी टाइम से फिल्म आपकी चली है, सो दैट किसी को कोई प्रॉब्लम ना हो। जिसने एक फिल्म देखने का अपना एक मन बनाया हुआ कि आज मैं पूरे दिन में इतनी फिल्म देखूंगा, वो अपने शेड्यूल के हिसाब से सारी फिल्में देखता जा रहा है, और एट द एंड ऑफ द डे वो सेटिस्फाई होकर अपने रूम में उसको रिव्यू कर रहा है सारी फिल्म को बैठ के। वही एक्सपीरियंस डेलीगेट के लिए किसी भी गेस्ट के लिए फिल्म फेस्टिवल का होता है। तो मैं आपके फिल्म फेस्टिवल को 10 out of 10 मार्क्स दूंगा बिल्कुल, क्योंकि मुझे कोई खामी उसमें ऑडियंस आए हैं वहाँ पे फिल्म सिलेक्शन के बाद में, जो उनका लेवल ऑफ इंटरेक्शन था गेस्ट के साथ में वर्कशॉप और मास्टर क्लासेस में वो वाकई बहुत ही फ्रूटफुल था। सारे सेशन मैंने 4 दिन के लिए था वहाँ पे, 3 दिन के लिए मैंने सेशंस भी अटेंड किए, इट वॉज रियली नाइसली ऑर्गेनाइज्ड। रिजवान साहब एक लाइन में और जोड़ दूंगा, आपने जो दो फेस्टिवल अटेंड किए चंडीगढ़ में नेशनल साइंस फिल्म फेस्टिवल ऑफ इंडिया और कोलकाता में इंटरनेशनल साइंस फिल्म फेस्टिवल ऑफ इंडिया, उनकी एक वजह और उनके जो अप्रूवल्स हैं वो मैं बताना चाहूंगा कि वो डॉक्टर नकुल पाराशर जी के माध्यम से ही हो पाए, और उनकी उनकी जो ग्रैंड जो आपने आयोजन देखा उनकी एक वजह सर ही थे। ऐसा कुछ नहीं, काम आप लोगों ने किया, और जिस इसमें देखिए जितना जी जान और जितनी शिद्दत से काम किया जाता है तभी काम होता है, और जब तक पैशन नहीं होता है तब तक वो काम नहीं हो पाता है। और जैसे मैंने आपसे पहले जिक्र किया कि आप लोगों का पैशन था, आप लोगों के साथ था जिसकी वजह से कर सके, और खासकर कलकत्ता वाला जो एपिसोड था वो उसकी जो उसका जो श्रेय है वो निमिष जी की लीडरशिप है, रिजवान भाई आप लोगों का सपोर्ट था, और खासकर SRFTI ने उस वक्त जिस तरह से खड़े होकर कंधे से कंधा मिला के इसको किया, मैं खासकर उनकी एक्स डायरेक्टर डॉक्टर देवमित्रा मित्रा का भी शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि जिन्होंने खुद खड़े होकर निमिष जी के साथ कंधे से कंधा मिला के इसकी कामयाबी की पूरी कोशिश करी और आखिर तक लग के उसको सर अंजाम दिया। और बाकी जितने बाहर से लोग आए उन्होंने जिसको देखा, ज्यूरी ने जिस तरह से इसको सपोर्ट किया, और उनके इंटरनल स्टाफ में जैसे प्रोफेसर अभिजीत दास गुप्ता वगैरह तमाम लोग थे, उन्होंने जिस तरह से शिरकत करी, और किसी भी चीज़ की कामयाबी के पीछे जब तक देखिए जब तक उसके अंदर एक उत्साह और एक जज्बा नहीं होता तब तक वो नहीं हो सकता है। और आपने बहुत अच्छा कहा कि जब तक कोई कॉरिकेंडम के बिना अगर वो प्रोग्राम सही वक्त पर सब तरीके से चल सके वो बहुत इम्पोर्टेंट होता है। इसी तरह से अब कोशिश है कि रिजवान भाई आपके साथ हमारी एक कोशिश है कि हमारी जितनी तमाम फिल्में हैं उनको लेके हम खासकर एक उर्दू की भी साइंस फिल्म फेस्टिवल आपके साथ मिलके करें, एक दिली ख्वाहिश है, क्योंकि उर्दू को ये मेरा ही नहीं बल्कि मेरे ख्याल से बहुत सारे लोगों का ये मानना होगा जिनका उर्दू से थोड़ा भी लगाव है, हिंदुस्तानी से थोड़ा भी लगाव है, कि उर्दू एक ऐसी जुबान है जो साइंस को
बहुत अच्छे और कम वक्त लफ्जों में बहुत अच्छी तरह से बयां करती है। अफसोस इस बात का है कि हमने उसके अंदर बहुत ज्यादा काम नहीं किया, और उसका जो साहित्य है, उसका जो लिटरेचर इतना रिच है जिसको हमें आगे लेके चलना चाहिए। इंशाल्लाह हम जरूर कामयाब होंगे और आप लोगों का सबका साथ होगा। तो इस फोरम से मेरी ये सबसे गुजारिश है कि हम सब लोग इकट्ठे हों और अपनी इस हिंदुस्तानी उर्दू जुबान का एक साइंस फिल्म फेस्टिवल किसी तरह से अगर हम मुकम्मल कर सकें आने वाले वक्त में, क्योंकि अभी से हम लोगों ने सोचना शुरू कर दिया है कि ऑन द अदर साइड ऑफ द पैंडेमिक, कि अब उम्मीद ये जागी है कि पैंडेमिक खत्म हो और हम आगे बढ़े। अरे निमिष जी ने बहुत ही अच्छी बात बोली, आपकी लीडरशिप में, डॉक्टर नकुल की लीडरशिप में जो काम हुआ पिछले 2-3 साल में, आखिर ये कॉन्सेप्ट हमेशा से पूरा स्केलेबल था, लेकिन आपने जिस तरीके से स्केलेबल बनाया इसको, एक एक भाषा का जो कॉन्सेप्ट, मतलब विज्ञान के प्रसार को आप डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेजेस में लेके आना इतने बड़े स्केल पे, वो वाकई एक एक आई थिंक इट इज गोइंग टू बी अ माइलस्टोन जो पूरा साइंस कम्युनिकेशन की हम लोग बात कर रहे हैं। और जिस तरीके से फिल्म फेस्टिवल लोगों के बीच में पहुंचा है डिफरेंट डिफरेंट जगह पे, वो वाकई देखने वाला है। और अगला क्वेश्चन बिल्कुल उसी से रिलेटेड है जो हम बात कर रहे थे, कैसे ये स्प्रेड होगा। सुजाता बहुत अच्छा क्वेश्चन करती हैं, बोल रही हैं कि विज्ञान प्रसार इज डूइंग ह्यूमन सर्विस विद द हेल्प ऑफ NSFF, द इश्यूज एंड प्रॉब्लम्स हैव बीन एड्रेस्ड बट मेक इट मोर फ्लेक्सिबल एंड रीचेबल टू ऑल। सो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा इसी क्वेश्चन के साथ में कि इसको हैदराबाद हमारी यूनिवर्सिटी में आप ले आइए नेशनल साइंस फिल्म फेस्टिवल को अगली बार। जी जरूर जरूर इंशाल्लाह जरूर। निमेश जी सवाल आपके लिए। सर हम कोशिश कर रहे हैं कि ये फेस्टिवल केवल 5 दिनों तक सीमित ना रहे, तो जब भी ये फेस्टिवल होता है उसके बाद हमारे पास जो भी अवार्ड विनिंग फिल्में होती हैं उसकी एक लंबी लिस्ट हमारे पास है, और उन फिल्मों को हम जितने भी हमारे स्कूल्स हैं, केंद्रीय विद्यालय से हमारी बात हुई है, और हमारे जो नेशनल काउंसिल ऑफ साइंस म्यूजियम के जो सेंटर्स हैं देश भर में, 25 से ज्यादा शहरों में वो सेंटर्स हैं, वहाँ भेजते हैं। बहुत सारे कैपेसिटी बिल्डिंग प्रोग्राम्स में आपको जो मैंने बताया था कि जो पैडागॉजी की बात है कि हम जो टीचर्स को ट्रेन करते हैं कि वो कैसे अपने साइंस के लेसन प्लान में इन फिल्मों का इस्तेमाल करें, तो वो फिल्में हम स्कूलों तक पहुंचाते हैं। तो ये फेस्टिवल केवल 5 दिनों तक सीमित नहीं रहता है, और मैं आपको यहाँ पर छोटा सा उदाहरण दूंगा सिर्फ 30 से 40 सेकंड में। एक फिल्म जिसको श्याम बेनेगल की कमेटी ने एक स्पेशल जूरी अवार्ड दिया था 2016 में, जो जलालुद्दीन बाबा कश्मीर के फिल्म मेकर हैं, उन्होंने बनाई थी, उस फिल्म का नाम मुझे अभी याद आ जाएगा, जिसमें एक बिल्ला करके एक छोटा सा बच्चा है रैक पिकर, जो कचरा बीनता है वोलार लेक, जो बांदीपुरा इलाके में वोलार लेक है, वहां वो कचरा बीनने जाता है। अब यहाँ पर देखें वो स्टोरी ह्यूमन एंगल स्टोरी भी है, वो उस बच्चे का पिता नहीं है और वो माँ है और उनकी बहनें हैं, उसको उनको कुछ पैसे भी वो लाके देता है खर्चे के लिए, उस कबाड़े को कचरे को बीन के वो बेचने जाता है बाजार में और वो पैसे भी देता है घर में अपने। तो उस ह्यूमन एंगल स्टोरी के साथ साथ उन्होंने उस की साइंस भी समझाई है उस फिल्म की, जिसमें उन्होंने ये बताया कि किस तरह से जो वोलार लेक है वो उसका जल स्तर कम होता जा रहा है और वहां पर गंदगी बढ़ती जा रही है, मछलियां मरती जा रही हैं, और ये एक बहुत बड़ा खतरा है हमारे क्लाइमेट चेंज और ग्लोबल वार्मिंग के परिदृश्य में। तो उस फिल्म को नतीजा ये निकला कि उस फिल्म को न केवल अवार्ड मिला, वो फिल्म देश में दुनिया में बहुत तमाम फेस्टिवल्स में गई और जिसको अवार्ड मिला, और उस फिल्म का जो बिल्ला जो हीरो था, नायक था उस फिल्म का, उसको हमारे देश के प्रधानमंत्री मोदी जी ने मन की बात में करीब 15 मिनट तक उसको एड्रेस किया, और उसके बाद जो जम्मू कश्मीर का जो स्वच्छता अभियान का जो इकाई है, यूनिट है, उसने उस बच्चे को जो रैक पिकर था, जो कभी ट्रेन में नहीं चढ़ा था, उसको वहां का ब्रांड एम्बेसडर बनाया, और वो बच्चा और वो फिल्म आज यूनाइटेड नेशंस ने अडॉप्ट कर ली है पूरी दुनिया में दिखाने के लिए। बहुत तो ये चीज निकल के आती है उन फिल्मों से, उस साइंस के फिल्म फेस्टिवल से, जहां पर वो पूरी दुनिया में वो फिल्म दिखाई जा रही है। तो यहां पर साइंस फिल्म का ये मतलब कतई नहीं है कि वो हमें सिर्फ टेस्ट ट्यूब या केमिकल की बात करनी है, हमें स्टोरी टेलिंग की बात करनी है, हमें सोसाइटी से कनेक्ट करना है, आम दर्शकों से उसको जोड़ना है आम भाषा में, और हमको एक ह्यूमन एंगल स्टोरी भी दिखानी है, और हमको जो साइंस के चैलेंज है, जो एनवायरमेंट के चैलेंज है, वो भी दिखाने। वेरी वेल सेड। देयर इज अनदर क्वेश्चन ऑफ सुजाता फ्रॉम हैदराबाद। शी सेज ड्यूरिंग दिस पैंडेमिक टाइम सम ऑफ द ट्राइबल एरियाज वर अफेक्टेड टू, बिसाइड्स साइंस फिल्म फेस्टिवल कॉन्टेस्ट काइंडली प्रोवाइड ए प्लेटफॉर्म टू एड्रेस दी प्रॉब्लम्स इन ऑडियो विजुअल फॉर्म बाय इंटरेस्टेड फिल्म मेकर्स एंड फैसिलिटेट टू अपलोड इन सेपरेट विज्ञान प्रसर ब्लॉग।
वो सजेस्ट कर रही है कि साइंस फिल्म फेस्टिवल के कॉन्टेस्ट के साथ में अगर पैरेलल ये जो इश्यूज हैं ट्राइबल एरियाज वगैरह के साइंस से रिलेटेड, अगर उनको आप थोड़ा कमीशन करें डिफरेंट फिल्म मेकर्स को, सो दैट यू नो डिफरेंट डिफरेंट प्रॉब्लम्स सामने आ सकें ट्राइबल एरियाज की भी, तो एक अच्छा चीज होगा डिफरेंट प्लेटफॉर्म के लिए। तो साइंस एसटी जहां हमारा ट्राइबल एरियाज हैं उसके लिए स्पेशल प्रोग्राम है, स्पेशल प्रोजेक्ट्स हैं डीएसटी के, जिसके अंदर हमारी पूरी कोशिश रहती है कि हम उनको कवर कर सकें। और रही बात उनको कवर करने की, तो indiascience.in के अंदर हमारे पास कई कैप्सूल्स हैं जहां पे हमने ट्राइबल एरियाज के साथ जुड़ के वहां पे साइंस कम्युनिकेशन एंड पॉपुलराइजेशन पे कई छोटी शॉर्ट फिल्म्स बनाई हैं। शॉर्ट फिल्म्स का मेरा मतलब है कुछ 10 मिनट की हैं, कुछ 15 मिनट की हैं और सबसे ज़्यादा 24 मिनट की फिल्म्स हैं। तो वो उनका वो आप अगर indiascience.in के प्लेटफॉर्म पे जाएं वहाँ पे आप ढूंढें तो आपको ज़रूर मिल जाएंगी। रही बात आने आगे आगे आने वाले वक्त के लिए, तो चूंकि कोविड एक ऐसा चूंकि पैंडेमिक है, एक इंटरनेशनल बीमारी है जिसके अंदर जो नॉर्म्स हैं इट्स एग्नोस्टिक टू एनी एरिया ज्योग्राफी कल्चर और एनी अदर प्लेस, सो दैट कोविड बुलेटिन ऑन एन एवरेज ऑलमोस्ट एवरी डे we produce a 10 to 15 minute kind of a film which tells about the latest developments of science and technology being done in the area of COVID. And since it is now available also on Jio TV Plus, so it's outreach usse bhi bada hai. Agar aapke paas Jio ka connection hai, to aap baqaida apne handheld pe bhi usse aaram se dekh sakti hain. Aur desh ke nahi, videsh ke kisi bhi kone mein, दुनिया के किसी भी कोने में आप इसको एक्सेस कर सकते हैं अगर आपके पास वो आप indiascience.in पे जाते हैं। OTT जैसे Netflix है, Amazon Prime है, TV5 है, Hotstar है, उसी श्रृंखला में इंफोटेनमेंट के कैटेगरी के अंदर आपको indiascience.in Jio TV Plus पे भी उपलब्ध है। टाटा स्काई बेंच प्लस पे कोशिश जारी है, लोगों से बातचीत जारी है, एयरटेल स्ट्रीम पे जारी है और तमाम उन सभी प्लेटफॉर्म्स पे जो DTH हैं और OTT प्लेटफॉर्म्स सपोर्ट करते हैं वहाँ अवेलेबल हैं। इसके ज़रिए हम जितने भी एरियाज हैं, चाहे वो ट्राइबल एरियाज हैं चाहे वो नॉन ट्राइबल एरियाज हैं, वहाँ बखूबी पहुँचने की कोशिश है। स्पेशली जैसे मैंने आपसे कहा ट्राइबल स्पेसिफिक indiascience.in पे कैप्सूल्स अवेलेबल हैं और हमारी DST से पुरजोर कोशिश है। कुछ प्रोजेक्ट्स हमने उन्हें सबमिट किए हैं, उनमें से एक का नाम है जिसके प्रिंसिपल इन्वेस्टिगेटर भी निमिष जी हैं, वनवासी विज्ञान विनिमय करके एक BBB करके एक ट्राइबल साइंस इंटरचेंज करके एक प्रोजेक्ट हमने सबमिट कर रखा है, जिसके अंदर हमने करीब 52 फिल्म्स हर हफ्ते एक फिल्म को लेके आने के प्रयास का जिक्र भी उसमें किया है। उसमें न्यूज़ की भी एजेंसी की भी बात है, उसमें वहाँ जितने भी ट्राइबल एरियाज हैं उनकी जितनी भी नॉलेज इंफॉर्मेशन, ट्रेडिशनल नॉलेज ट्राइबल एरियाज में बहुत ज़्यादा है जिसको बाहर लाना बहुत ज़रूरी है। तो विनिमय का मतलब है इंटरचेंज, हम ट्राइबल एरियाज की जो पेरेंटल ट्रेडिशनल नॉलेज है उसको बाहर लोगों तक पहुंचाना चाहते हैं। बहुत सारी वो चीज़ें जड़ी बूटियां जो बहुत इफेक्टिव हैं जिनको बाद में साइंस की तमाम लैब्स ने जिनके साथ इकरार किया है वो, और ख़ासकर साइंस की बहुत सारी बातें जो ट्राइबल एरियाज के लिए ज़रूरी हैं, अहम रखती हैं, जहाँ पर वो डेवलपमेंट हो सकता है वो, तो उस तरह का इंटरचेंज पर हम काम कर रहे हैं। ट्रेडिशनल नॉलेज डिजिटल लाइब्रेरी TKDLCSIR का एक प्रयास है जहां से हम लगातार संपर्क में रहते हैं। भारत की संपदा करके, वेल्थ ऑफ इंडिया करके मल्टी वॉल्यूम CSIR के साइंटिस्टों ने करीब 25-20 साल लगा के बहुत अच्छा वॉल्यूम तैयार किया है जिसके अंदर बहुत ट्राइबल इंफॉर्मेशन और नॉलेज अवेलेबल है, जिसपे हम आजकल फिल्मों का निर्माण कर रहे हैं। तो इस तरह के प्रयास जारी हैं, और कुछ अगर थॉट आपके पास हों तो आप विज्ञान प्रसार पे director@vigyanprasar.gov.in पे लिख सकती हैं, और आप खासकर हमारी वेबसाइट पे info@vigyanprasar.gov.in पे भी आप अप्रोचेबल हैं। तो बाकी फ़ोन नंबर्स वगैरह वेबसाइट पे, वेबसाइट को विजिट करें, सवालात करें, आपका स्वागत है। हमारी पूरी चेष्टा रहेगी कि हम आपके जितने भी तमाम सवालात हैं उनको आपको आपकी कॉन्फिडेंस तक उसको जवाब दे सकें, और ट्राइबल वाली बात बहुत अहम है उसका हम स्वागत करते हैं। सर यहाँ पर एक में जोड़ने का मेरा काम था कि जो सर ने बताया उसके साथ हम लोगों ने ट्राइबल यूनिवर्सिटीज के लिए एक साइंस फिल्म एप्रिसिएशन कोर्स भी शुरू किया है,
और जिसको हम एक पायलट लेवल में कर चुके हैं मध्य प्रदेश के इंदिरा गांधी ट्रैवल यूनिवर्सिटी के लिए, और जिसको हम जितने भी ट्रैवल यूनिवर्सिटीज हैं देश में सभी में हम उस फिल्म एप्रिसिएशन कोर्स को आने वाले समय में कोशिश करेंगे कि ले जाएं। और जो नेशनल साइंस फिल्म फेस्टिवल है उसमें भी हम जो ट्रैवल से फिल्में आती हैं उसको पूरा प्रमोशन करते हैं। मुझे याद आ रहा है कि एक तेरी की फिल्म है जिसको गुरमीत सप्पल ने डायरेक्ट किया है, जो नागालैंड के दो गांव की कहानी है, नागालैंड इज चेंजिंग, वहां पर ट्रैवल किस तरह से अपने पेड़ों को बचा रहे हैं, पूरी बायोडाइवर्सिटी को उन्होंने समझाया है विदाउट एनी वॉइस ओवर उस पूरी फिल्म को। तो इस तरह की फिल्मों को हम प्रमोट कर रहे हैं जिसको गोल्डन बीवर अवार्ड भी 2016 में मिल चुका है। तो उस तरह का भी पूरा प्रयास हम कर रहे हैं फिल्म फेस्टिवल में, और ट्राइबल यूनिवर्सिटीज में भी हम लगातार साइंस फिल्म एप्लीकेशन कोर्सेज को आगे आने वाले समय में करेंगे। इंटरेस्टिंग, वेरी इंटरेस्टिंग सुजीता, आई थिंक बड़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन डॉक्टर नकुल साहब ने वेबसाइट के बारे में बात किया कई दो तीन, और दिमेश जी ने दिया, आई थिंक आपने नोट कर लिया होगा, आप बाद में रिविजिट कर सकते हैं डिटेल्स। नाउ वी विल टेक अनदर क्वेश्चन, इसे वर्ड ऑफ एप्रिसिएशन फ्रॉम धनंजय चोपड़ा, ही से बहुत ही सार्थक बातचीत, और इस तरह की बातचीत नए विज्ञान संचारकों के लिए बहुत ही जरूरी है, ये धनंजय चोपड़ा जी का ख्याल है। ही इज बीन वॉचिंग, ही इज स्टिल देयर इन द लाइव। रितु बाला कॉन्ग्रेचुलेट करती है, वेरी गुड वे ऑफ प्रेजेंटेशन, जो भी इंफॉर्मेशन आपके थ्रू को मिली शी अप्रिशिएट बोथ ऑफ यू। दयाशंकर जी स्पेशली निमिष जी के लिए बोलते हैं, एज एन एक्स पार्टिसिपेंट ऑफ नेशन साइंस फिल्म फेस्टिवल वर्कशॉप एट IIS यूनिवर्सिटी, आई वुड लाइक टू थैंक निमिष जी फॉर ऑर्गेनाइजिंग इट एंड डिलीवरिंग अ कीनोट एड्रेस इन द प्रेजेंट ऑफ कैंपस, एंड इट हेल्प्स सो मेनी स्टूडेंट्स गेट हैंड्स ऑन ट्रेनिंग एक्सपीरियंस ऑन फिल्म मेकिंग एंड अप्रोच फॉर द पर्सपेक्टिव ऑफ द साइंस। देन वी हैव अनदर क्वेश्चन फ्रॉम अदीप टंडन, he says Dr. Parashar and Dr. Kapoor, your efforts for popularizing scientific temperament is really commendable and the need of the hour for our country. I am grateful to you both for giving me an opportunity to be part of your efforts and understand the impact that it resulted in bringing so many young filmmakers in making scientific films in a very simple way that even a common man could understand without being a science student. Many congratulations and best wishes for the future. So he appreciates the kind of support you provided to him, so that he could produce some films on the science. And Suji Atha, aapke Bhasha project ko appreciate karti hai. She says Bhasha project indeed a great idea and good support for unreachable in their respective languages, which even NEP 2020 insist on local language. National Education Policy ka bhi zikr karti hai, usme bhi language ke upar bahut zyada zor hai. इनफैक्ट भाषा प्रोजेक्ट आपका सिंक में है नेशनल एजुकेशन पॉलिसी। मफीर रहमान साहब कॉन्ग्रेचुलेशन बोलते हैं टॉक डिस्कशन के लिए। देन वी हैव अनदर कमेंट फ्रॉम सौरभ गोयल, ही सेज थैंक्स मिनिस्टर फॉर ऑर्गेनाइजिंग नेशन साइंस फिल्म मेकिंग वर्कशॉप इन जयपुर 2018 एंड फॉर डिलीवरिंग अ कीनोट एड्रेस इन पर्सन एट यूनिवर्सिटी कैंपस, फॉर ग्रेट एक्सपीरियंस टू बी एबल टू जॉइन द वर्कशॉप, इट हेल्प्स सो मेनी स्टूडेंट्स गेट्स हैंड्स ऑन ट्रेनिंग ऑन फिल्म मेकिंग एंड अप्रोच it's from the perspective of the science. So lots of application for the Vigyan process. Suji Atta sahab, wonderful talk, Dr. Nakul Parashar sir, aapke thoughts ko she appreciates. Then Kiran Sood bolti hain, achhi pehal. I just missed this message. I think I should go back. Lots of messages, it's like a marathon. Two hours we are completely. तो अगर मैं थोड़ा भी क्लिक करूं तो मैं भी बहुत ज्यादा आगे बढ़ जा रहा हूं। मेरे ख्याल से बहुत अच्छा लगा कि लोगों का ये उत्साह, ये हौसला अफजाई। जी थैंक यू सो मच। आई विल क्विकली, किरण सूद बोलती हैं फिल्म्स आर मोर कम्युनिकेटिव, दैट्स व्हाई आई एम वर्किंग ऑन फिल्म मेकिंग अमंग द राइटिंग। सो मकबूल साहब प्रोफेसर हैं मौलाना आजाद यूनिवर्सिटी में, इट्स वेरी गुड एंड इंफॉर्मेटिव प्रोग्राम, थैंक्स टू डॉक्टर नकुल प्राशन एंड डॉक्टर निमिष कपूर। So I sort of requested my science faculty at Manu that you should join with your students today because they'll be getting very important insights today in the discussion. So thankfully both of them, they have joined with these students. Then we have Vinod Sharma ji, he says scientific temper enhancement, excellent communication should be a continuous endeavor, best wishes, he congratulate. धनंजय चोपड़ा जी दोबारा से कमेंट करते हैं, ढेर सारी जानकारी देने के लिए आप दोनों का बहुत बहुत आभार डॉक्टर मकबूल जी और निमिष पराशर जी। देन वी हैव डॉक्टर ऋतुवन नागेश्वर राव जी बोलते हैं, रिक्वेस्ट डॉक्टर नकुल पराशर जी टू मेक साइंस इंटरेस्टिंग फॉर द किड्स,
is it possible to develop online games based on science like PUBG? PUBG is a very destructive game. Sir is asking on the same line, if you sort of, you know, serve to the Adi, but a very interesting. So I would like to just comment one line on this, that we are in talking terms with IBM for that gamification of science, with particularly for students in a big way. And we've termed it as an science engage project under the Project Science Channel. And hopefully MOU currently is in the legal stage. Legal counsels are now talking about it. So hopefully we should get through with it as quickly as possible. So hopefully, if not PUBG, we'll try to get something with similar popularity to that level very shortly. That's our effort. Inshallah, we should be there. Great. So Nageshwar Rao ji, very soon you will see something similar to, you know, from the Vigyan Prasar side. We have another word of appreciation. The former Vice Chancellor of Maulana Azad Neshwarud University, Dr. Muhammad Aslam Parvez Sahab, he said, "Well said, Dr. Nakul. Made my Sunday. We need lab to pupil efforts. Hope Vigyan Prasar under your leadership will ameliorate the situation. I'm sure Vigyan Prasar is already doing." Jalla, sir. Thank you. And he thanked me also. Thanks, Rizwan sir. Thank you so much, sir. All your guidance. Without you, it would have not been possible. Indeed. Thank you so much. Then Sujiyatha has another question. Are there any special education student facility for them in learning from lab to land? We hardly find them in science stream. Right. Lab to land is an ICAR project and was started way back in early 70s. Where all these agricultural universities got into action to convert all the research being done in these agricultural universities and were aimed to bring the researches to the land. And this is how the concept of extension of science research to farmers was made available. So we as science communicators also picked up this term of extension and added to our science communication popularization. And as far as lab to land is concerned, how far is it functioning? Since we have not kept a track of it, but as far as science is concerned, lab to masses is something that we are trying to do. And we are trying to use all possible media, forms of media, as I've said in the beginning, print, electronic, social and digital. Great. Sujiyatha, I'm sure your question is well answered. Professor Maqbool has word of appreciation for you. I am thankful to Dr. Nakul Parashurji, who is associated with Manu during last year in Science Congress. I appreciate the science project prepared by Manu students. I still remember he has taken photographs of mushroom project, which was developed by Botany Department students. Thanks for appreciation and motivation. My best wishes to you. Hope in future also we need your continuous and consistent support. I'm sure. Thank you so much. And then Ritu Bala, thanks to you for answering her questions. Then Aslam Parvez sir says, golden ratio relates math with beauty. Absolutely. So, very nice comment. Thank you, Mohammad. Absolutely. Sir, your Maqbool Saab is already appreciating you. Science Film Festival in Urdu is a great idea, Dr. Nakul. So I'll request to both of you, let us have a full-fledged Science Film Festival with a special focus on Urdu. So we have to have a special festival like you did in Chandigarh or in Satyajit Ray Films. And we can have a special focus on Urdu because we have the software. Thank you so much. And then, Puji Atha, again, appreciate, you know, great idea having Science Film Festival in Urdu. Would be beautiful and marvelous. Very nice. Dhananjay Chopra, I think he have some reminiscence. He says Allahabad mein bhi vigyan film karyashala hui hai. I don't know, Nimish, you would like to comment on it. 2015-16 mein Allahabad mein kiya tha aur abhi fir karna hai kyunki Dhananjay ji ka lagatar hamare paas email aur phone aa rahe hain usko, to abhi hum bas jaise hi sab kuch samanya hota hai to hum dobara se bhi program karenge. Great. In fact, he is writing, main Allahabad Vishwavidyalaya mein ek baar fir intezar hai. Already so Vigyan Prasar is in his huge demand from every part of the India. Then
Ritu Bala is a continuous, you know, prolific writer on this platform. She's continuously writing, congratulating you. And then Makbulsa's final comment, we should have some interesting science-related games which enhances their knowledge instead of students wasting time in PUBG sort of games. We should go in this line. You know, PUBG is a very popular game amongst children. You know, it's like, you know, cling and, you know, getting points. So he's suggesting you could add some, you know, interesting science game for the kids. जी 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 हमने अभी जैसे कहा कि वो IBM के साथ हम मिलके कोशिश में है कि गेमिफिकेशन पे साइंस के प्रोग्राम्स को एक ऑनलाइन गेमिफिकेशन के थ्रू हम उसको उसको मुकम्मल तौर पे करने की कोशिश में है और इस वक्त चूंकि वो लीगल स्टेज में है MOU DST के साथ और विज्ञान ज्योति के एक प्रोग्राम के साथ और उम्मीद है कि साइंस चैनल के तहत होने वाले इस प्रोग्राम में हम उसी लेवल पर पहुँच पाएंगे ऐसी हमारी पूरी कोशिश है Thank you so much, Dr. Parashar. Makbul Saab, I'm sure your question is well answered. This has already been noted by Vigyan Parashar. I'm sure we are going to have a very interesting, you know, stuff sure. On these lines. So with this, we have come to the end of the session. Today is already 2 hours now. I think this is the longest session I have done in this series. So this is like a marathon session we had today. A very animated session, very fruitful session, very enlightening session it was today. रिजवान साहब वो असल में प्रॉब्लम क्या है कि जिंदगी में कभी आप प्रोफेसर रहे हो तो फिर अगर आपके पास अगर माइक आ जाता है तो फिर आप छोड़ते नहीं है और बहुत कुछ होता है कहने की और खासकर 40 मिनट तो मिनिमम होते हैं कि जब तक आपका पीरियड नहीं हो जाता है तब तक आप लगातार बोलते रहते हैं तो वो एक आदत है शायद तो दो चीजें होती हैं एक या तो लॉयर को या एक टीचर को अगर माइक दे दीजिए तो फिर खामोश नहीं होता है फिल्म का नाम जो मैंने बताना भूल गया था जो चर्चा की थी मैंने जलालुद्दीन बाबा की जो फिल्म है जिसको मन की बात में भी अप्रिशिएट किया गया और यूनाइटेड नेशंस ने वो पूरी दुनिया में दिखाने के लिए उसको अडॉप्ट किया वो फिल्म है सेविंग द सेवियर तो सेविंग दी सेवियर ये YouTube पे अवेलेबल है बहुत बेहतरीन फिल्म है तो वो मुझे यहाँ जरूर मैं उस समय मुझे याद नहीं आ रहा था तो अभी मुझे शेयर किया थैंक यू सो मच थैंक यू टू बोथ ऑफ यू फॉर जॉइनिंग अस सर खास बहुत बहुत शुक्रिया आपका और खासकर आपकी टीम का जिसने इसे बहुत बखूबी भी किया और उम्मीद है कि आगे इस तरह से बहुत सारे प्रोग्राम जैसे आपने किए उनको तमाम सफलता मिले ये हमारी दिली ख्वाहिश है और ये शुभकामनाएं आपके साथ हमारी Thank you for kind wishes and thank you for joining us today, you know, for this wonderful session. I'm sure, you know, audience is going to remember this for a long time. And sure. This will be part of our archive. This will be available to the all, you know, viewers, you know, for the lifetime. I once again thank you for, you know, kindly sparing your time on this Sunday for 2 hours for such a marathon session. Thank you so much for joining thank us. Thank you. So that's all we were for this session. This has been a marathon session today. A wonderful discussion we had on science communication. I'm sure you enjoyed this session today. Next Saturday, we will be joined by a very important guest from Canada, Ms. Judy Gladstone. She's a filmmaker and an administrator also. So she'll be talking on a very important topic, you know, how to succeed in film, which is going to be a very, very interesting topic. For the beginners, I'm sure you will join us on next Saturday as well. Next Saturday's show will be at 8 p.m. Indian time. So we'll be waiting for you to join us on next Saturday at 8 p.m. We will be having Judy Gladstone. We'll be promoting the creative from tomorrow onwards. Please note the timings for next Saturday. So that's it for today's show. Please take good care of yours. Stay home, stay safe. Thank you so much for joining us today. Goodbye.